प्रभु की आराधना करांगे। किन्ने जने जिन्हां नूं ठंड लग रही है अज असीं प्रभु की महिमा पूरे मन तो रूह ते सच्चाई दे नाल करांगे, पूरी रूह ते आत्मा दे विच भर के। जदों असीं प्रभु की आराधना दे विच पूरे मन तो लीन हो जाने तो सानूं ठंड का भी पता नहीं लगता, तो असीं पूरे मन तो प्रभु की महिमा नूं करांगे। तो ठीक है, प्रभु जी का धन्यवाद करते हैं इस वर्शिप सॉन्ग के लिए।
धन्यवाद यीशु, हालेलुया धन्यवाद यीशु, आपका हाथ है मेरे पास यीशु। हालेलुया हालेलुया, जेड़ा चलेगा खुदा दिया पाक रामा विच, ओ रवेगा सदा यीशु दिया बावां विच, ओ रवेगा सदा यीशु दिया बावां विच, ओ रवेगा सदा यीशु दिया बावां विच, जेड़ा चलेगा खुदा दिया पाक रामा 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 विच, ओ रवेगा सदा यीशु दिया बावां विच, ओ रवेगा सदा यीशु दिया बावां विच, ओ रवेगा सदा
जुम्बश कर हमें रूह से दर्द, जुम्बश कर हमें
ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਗਾਵਾਂਗੇ। ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਸਾਰੇ ਬੰਧਨ ਤੋੜ ਦੇ, ਸਭ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਗਾਵਾਂਗੇ। ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਸਾਰੇ ਬੰਧਨ ਤੋੜ ਦੇ। ਬੰਧਨ ਤੋੜ ਦੇ, ਤੂੰ ਆ ਜਾ ਯਿਸੂ ਬੰਧਨ ਤੋੜ ਦੇ।
चुंबश कर हमें रू से भर आरू के मसे में आ खुदा बंधन तोड़ दे तू आ जाइए हालेलुया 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 किन्ने जन तैयार नहीं और भी खुदा दी महिमा नु गाउन दे लई हालेलुया हालेलुया असि और भी मंगांगे खुदावंत परमेश्वर सानू शू और खुदावंत परमेश्वर आज आजाद कर मेरे परमेश्वर आज खुदावंत ओ दिलेरिया मेरे परमेश्वर दे ताकि मैं बोला और मेरी बीमारी जाए मेरे परमेश्वर हालेलुया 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 तेरा वचन ही मेरे पाप खुदा मैनू देंदा है दलेरिया देंदा है दलेरिया तेरा वचन ही मेरे पाप खुदा मैनू देंदा है दलेरिया तेरा वचन ही मेरे पाप खुदा मैनू देंदा है दलेरिया देंदा है दलेरिया तेरा वचन मेरे पास खुदा मैनू देंदा है
परमेश्वर की स्तुति महिमा नु गाउंदे होए क्योंकि खुदा दा पाक वचनिया खुदा दा पाक वचनिया जो शैतान साडे मन नु दोष लगाउंदा और परमेश्वर का वचन सानू दलेरी देंदा तेरा वचन मेरे पाक खुदा
मेरे लिए काल है मेरी तलवार है सब नालों वफादार यो मेरा यार है मेरे लिए काल है मेरी तलवार है सब नालों वफादार यो मेरा यार है
लड़िए लड़िए तेरा लड़ाउन वाला है।
ਛੱਡੇ ਤੇ ਜੋ ਸਭ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਛੱਡੇ ਤੇ ਜੋ ਸਭ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਛੱਡੇ ਤੇ ਜੋ ਸਭ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਛੱਡੇ ਤੇ ਜੋ ਸਭ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਓ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਛੱਡੀ ਦੇ ਜੋ ਪਾਪੀ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਛੱਡੀ ਦੇ ਜੋ ਪਾਪੀ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਅਜੇ ਲਾੜੀਏ ਨੀ ਖਿੱਚੀ ਜਾਂਦੀ ਯਾਰੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਲਾੜੀਏ ਨੀ ਖਿੱਚੀ ਜਾਂਦੀ ਯਾਰੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਲਾੜੀਏ ਨੀ ਖਿੱਚੀ ਜਾਂਦੀ ਯਾਰੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਏ ਕੋਣੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਕੇ ਉਸ ਵਾਰੀਆਂ ਦੇ ਗਾ ਨਾਲਿਓ ਬਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਲੰਘਿਆ ਦੇ ਗਾ ਕੋਣੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਕੇ ਉਸ ਵਾਰੀਆਂ ਦੇ ਗਾ ਨਾਲਿਓ ਬਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਲੰਘਿਆ ਦੇ ਗਾ ਕੋਣੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਕੇ ਉਸ ਵਾਰੀਆਂ ਦੇ ਗਾ ਨਾਲਿਓ ਬਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਲੰਘਿਆ ਦੇ ਗਾ ਕੋਣੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਕੇ ਉਸ ਵਾਰੀਆਂ ਦੇ ਗਾ ਨਾਲਿਓ ਬਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਲੰਘਿਆ ਦੇ ਗਾ ਛੱਡ ਦੇ ਜੋ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਮਾਰ ਲਾੜੀਏ ਨੀ ਖਿੱਚੀ ਲੱਗਦੀ ਯਾਰੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਲਾੜੀਏ ਨੀ ਖਿੱਚ ਲੱਗਦੀ ਯਾਰੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਜੋ ਸਭ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਜੋ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਮਾੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਲੜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਲਾੜੀਏ ਨੀ ਖਿੱਚ ਲੈਂਦੀਆਂ ਅਮੀਨ ਅਮੀਨ ਹਾਲੇਲੂਇਆ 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 ਜੋਰ ਸੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਉਸ ਖੁਦਾ ਕੀ ਦਿਲ ਸੇ ਰੂਹ ਸੇ ਇਹ ਮਾਈਕ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਤਨੇ ਲੋਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ बोलो कौन आने वाला है माइक की आवाज शार्प करो थोड़े बेस कट आके तो कौन आने वाला यीशु आने वाला है किन्ने लोग विश्वास करते नहीं और किन्ने लोग ओदी उड़ीक करते नहीं और किन्ने लोग ओदी तैयारी च ओदे आने दी वेट करते नहीं और अपनी तैयारी कर रहे नहीं कर रहे हो तैयारी बोलो कर रहे हो ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤਿਆਰੀ ਕਿਉਂਕਿ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਦਿਨ ਚੋਰ ਦੇ ਸਮਾਨ ਆਏਗਾ ਬੋਲੋ ਕਾਹਦੇ ਸਮਾਨ ਆਏਗਾ ਚੋਰ ਦੇ ਸਮਾਨ ਔਰ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਬੋਲੋ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਨਾ ਸਵਰਗ ਤੂੰ ਜਾਣਦੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਨੁੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਜਾਣਦਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਚੇਲਿਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨੂੰ ਕੀ ਹੁਣੇ ਰੱਜ ਦੇਗਾ ਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਣਨਾ ਇਸ ਲਈ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਕਦੋਂ ਆਏਗਾ ਪਰ ਉਹ ਆਏਗਾ ਬੋਲੋ ਔਰ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਜਾ ਕੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਆਮੈਨ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਔਰ ਜੋ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੀ ਚੌਕਸੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ
ਉਹਦੇ ਚ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਵਚਨ ਅਨੁਸਾਰ ਟਾਲ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਦੀ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਨਿਸ਼ਚੇ ਉਹ ਲੋਕ ਉਠਾਏ ਜਾਣਗੇ ਆਮੇਨ ਪਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜੋ ਅੱਜ ਵੀ ਮਸੀਹ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 25 ਦਸੰਬਰ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਔਰ ਲੋਕ ਸਭ ਬੜੀ ਧੂਮ ਧਾਮ ਦੀ ਉਹਦੀ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰੀ 'ਚ ਲੱਗੀ ਆ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਲੋਕ ਵੀ ਨੇ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਪ੍ਰਭੂ ਕਿ ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਉਹ ਆਇਆ ਆ ਔਰ ਇਸ ਲਈ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਹਰ ਦਿਨ ਹਰ ਹਫ਼ਤਾ ਹਰ ਪਲ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਇਆ ਹੈ ਆਮੇਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਬੋਲੋ ਇਸ ਲਈ ਸੱਚੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਉਸ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੱਛਾ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ 'ਚ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਬਾਰੇ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਉਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੋਂ ਸਭ ਮਨਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਲੋਕ ਤਿਆਰੀ 'ਚ ਨੇ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਸੱਚਾ ਜੀਵਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸੱਚਮੁੱਚ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਆਏਗਾ ਔਰ ਜੋ ਲੋਕ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਤੱਕ ਦੀ ਵੇਟ ਉਡੀਕ ਕਰਨਗੇ ਬੋਲੋ ਕੀ ਕਰਨਗੇ ਉਹਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਉਡੀਕ ਕਰਨਗੇ ਉਹੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਠਾਏ ਜਾਣਗੇ ਇਸ ਲਈ ਜੋ ਜੋ ਲੋਕ ਤਿਆਰੀ 'ਚ ਲੱਗੇ ਨੇ ਔਰ ਖੁਦ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਔਰ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਦਾ ਸ਼ੁਭ ਸਮਾਚਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਬੋਲੋ ਕਿਹਦਾ ਸੱਚ ਫੈਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਦਾਸ ਦਾਨੀਅਲ ਬਿਕਸ਼ਕਤਾ ਨੇ ਇੱਕ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕੀਤੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੇ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਚਮਕ ਆ ਉਹ ਕਾਸ਼ ਮੰਡਲ ਵਰਗੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕਾਸ਼ ਮੰਡਲ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਾਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਚਮਕਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੂਰਜ ਆਕਾਸ਼ ਚਮਕਦਾ ਔਰ ਕਿੰਨੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੈ ਤਾਰੇ ਚੰਦਰਮਾ ਤੋ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਚਮਕ ਆਕਾਸ਼ ਮੰਡਲ ਵਾਲਿਆਂ ਜੋ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਕਿਹਦਾ ਸ਼ੁਭ ਸਮਾਚਾਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਉਹ ਐਸੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਮਕ ਐਸੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਔਰ ਜੋ ਜੋ ਲੋਕ ਬੜੇ ਇਮਾਨ ਤੇ ਭਰੋਸੇ ਤੇ ਚਾਹਤ ਨਾਲ ਉਸ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਵਚਨ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਮੁਤਾਬਕ ਚੀਰੇ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਧੰਨਵਾਦ ਔਰ ਖੁਦ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਲਈ ਔਰ ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਉਸ ਦਿਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾਸ ਦਾਨੀਅਲ ਬਿਕਸ਼ਕਤਾ ਨੇ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਚਮਕ ਆਕਾਸ਼ ਮੰਡਲ ਵਰਗੀ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਉਹ ਸਭ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਜੋ ਬੁਲਾਏ ਗਏ ਹੋ ਹੁਣ ਜੋ ਜੋ ਉਹਦੀ ਇੱਛਾ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆ ਔਰ ਇਹ ਵਚਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਪੂਰਾ ਹੋਏਗਾ ਆਮੇਨ ਆਮੇਨ ਔਰ ਅਸੀਂ ਬੈਠਾਂਗੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀਆਂ ਭਲਾਈਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਦਾ ਖੁਦਾ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਭ ਇਸ ਸਮੇਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਪਨਾਹ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਉਹਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਸੁਣੋ ਸਾਰੇ ਕਿੰਨਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦੇ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਔਰ ਹਰੇਕ ਦੇ ਮਨ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਮਨ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋ ਕਿਸ ਚਾਹਤ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋ ਸਮਝੋ ਸਾਰੇ ਕਿਸ ਮਨ ਔਰ ਕਿਸ ਚਾਹਤ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਬੋਲੋ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜਾਣਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਚਣ ਵਾਲਾ ਹੈ
और आत्मा की मनसा की है वह जानता है। और जिस तैयारी उस जिस चाहत नाल तुसीं आए हो अज बोलो की हो आए हो तो निश्चय अगर उस चाहत से विश्वास से प्रेम नाल आए हो तो खुदा दा आत्मा तुहानू छुएगा। आमेन। बोलो कि आत्मा छुएगा क्योंकि हमेशा ही मैं गल बोलना कि जो चाहत ते प्यास नाल किदे कोल आंदे ने बोलो किदे कोल आंदे ने समझ हो तो जो आएगा उन्हें खुदा आत्मा छुएगा क्योंकि परमेश्वर मना नू जाचन वाला हरेक आत्मा की मनसा की है वो जानता है। और अगर तुसी आए उस चाहत नाल तो निश्चित तुसी सेम भी जाओगे सेम नहीं जाओगे। खुदा तुहानू अपनी रूह की भरपूरी नाल भर के भेजेगा। आमेन। आओ असी परमेश्वर के किए हुए कम्मां दियां कम्मां नू सुनांगे। जल्दी से तो हालेलुया। तो इन्हों का नाम सुखविंदर आ और कुचीपुर के रहने वाले ने और इन्हें दस रहे थे कि इन्हों डेढ़ साल तो इन्हों लत्त और जो कमर से गए वो जकड़े हुए थे और ये दस रहे हैं कि डेढ़ साल तो इन्हें बहुत सारी मेडिसिन ली लेकिन कितों आराम नहीं आ रहा सीगा। और ये दस रहे हैं कि इन्हों दो बेटियां ने एक तो इन्हों के नाल खड़े ने और एक बेटी इन्हों की और आर ये दस रहे थे कि मेरिया बेटिया जो स्कूल जांदियां सी तो सारा दिन उत्थे रोंदियां रहिंदियां सी कि साड़ी मम्मा नूं कौन बाथरूम तक लेके जाएगा। और ये दस रही सी कि इन्हां दी बेटियां कि असी इन्हां नूं बाथरूम तक लैके जाने हाँ और असी पूरा दिन उत्थे रोक के उस दिन भी इत्थे आए जो पवित्र हजूरी दे विच आर आर मिनिस्ट्री दे विच वीरवार जो इत्थे पवित्र संगति दे विच आए तो खुदा दे दास ने इन्हां नूं परमेश्वर दे वचनां दे नाल दस्या और परमेश्वर दे दास ने इन्हां दे लई प्रार्थना की। और ये दस रहे ने कि साडा बहुत ज़्यादा जीवन नाश हो चुका सीगा बड़ी मेडिसिन खाधी पर इन्हां अंदरों अजे विश्वास नहीं सीगा पहले दिन आए सी और प्रार्थना कर ली बोलिया तो गया लेकिन इन्हां को हो नहीं पा रही सी। और खुदा दे दास ने जदों इन्हां दे विश्वास नूं और उच्चा कीता और परमेश्वर दे वचनां नूं इन्हां नूं दस्या और ये दस रहे ने कि उस टाइम मेरे विच ओह विश्वास आया और खुदा ने दास ने बोलिया कि तुसी चंगे हो जिवें पहले चलदे सी अज उदां ही चलो। और ये दस रहे ने कि ओह विश्वास दे नाल मैं उसे वेले ही खड़े हो गए और उसे वेले ही इन्हां ने परमेश्वर दी ओह वचनां नूं मन के चलना शुरू कर दिता और ये दस रहे ने कि अज खुद ही चल गए ने और जिस दिन इन्हां नूं लैके आए सीगे और आटो विच लम्मे पा के और उठा के इन्हां नूं बिठाया गया सीगा लेकिन अज अपने पैरां ते चल के आए ने और इस गवाही दा नाल एक खुदावंद परमेश्वर दा धन्नवाद करदे ने। सुनो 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 और ये गल कोई नॉर्मल जा कोई आम नहीं है। बोले गल कोई नॉर्मल कोई आम नहीं है समझ रहे हो। एक स्त्री नू उठा के कोई जन आटो च लेके आ रहा समझ रहे हो। किन्ने चिर तो बीमारी सी है डेढ़ साल तो और डेढ़ साल तो ये जकड़न च ही जकड़े हुए पूरी तरह समझ रहे हो। और इन्हों वॉशरूम बाथरूम भी ले जाना की सी बड़ा औखा सी समझने ये छोटिया बच्चिया ने जो घर विच किस तरह बहुत औखे हो के इन्हों किस तरह लेके जाते सी समझ रहे हो मेरी गल नू सब ध्यान करो। और एक स्त्री नू जिन्हू चक के आटो च लियांदा जो चल नहीं सकती अपने घर विच कोई समझ रहे बाथरूम तक जाना भी की सी उहदे लई बहुत औखा सी और वो अज स्त्री घर विच अजो महान परमेश्वर जो आकाश अते पृथ्वी का मालिक है जिन्हों दुनिया जानती
जिन्हों लोग जानते नहीं कि वह कौन है, समझ रहे हो। और अज उसी खुदा ने, क्योंकि हरेक मनुष्य किदा बनाया है, वह सच्चे खुदा दा, समझ रहे हो। और अज उसी सच्ची परमेश्वर ने, वह सच्चे खुदा ने अज इन्हां नूं चलण की शक्ति दित्ती है। बोलो कि दित्ती चलण की। अज खुद आटो चो इतों चल के आए ने और तुहाडे सामने खुद चल के आ रहे ने, कि आ रहे ने, खुद चल के आ रहे ने, हुण आपे चल जांदे ने। जो फड़ना पैंदा सी, क्योंकि चलना जांदा नहीं सी, दो जन सहारा देंदे सी तद ले जांदे सी, और अज इन्हां दा सहारा कौन बन गया, कौन बन गया सहारा। और अज चल के खुदा दी हजूरी विच वीरवार की मीटिंग च आई सी, और अज अपने आप इस जगह पर अच आए ने। और अज अज तुम इस तरह देख रहे हो, कल तुम दौड़ते हो इन्हों ने वेखोगे। आमेन। जोर से तारीफ करांगे खुदावंत परमेश्वर, तारीफ करांगे खुदावंत परमेश्वर की। प्रभु परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। इस सिस्टर का नाम बलविंदर कौर आ, और ये सोईयां पिंड के रहन वाले आ। और इन्होंने दसिया है कि इन्होंने 20 साल तो खब्बी वखी विच दर्द रहिंदा सी, बहुत ज़्यादा कहिंदे वो दर्द सी मेरे वास्ते, और इन्हों को घर का काम भी सही तरह नहीं सी हुंदा। और ये परमेश्वर विच बने रहे, प्रार्थना करते रहे कि परमेश्वर तेरे विच आके मेरिया बहुत सारिया तू, और जो मेरिया बीमारियां से उन्होंने तू मैनू फ्री किया, तो मेरे लिए दर्द कुछ भी नहीं आ। और इस तरह प्रे करते रहे, और इन्होंने दसिया कि जो पिछले संडे संगति विच आए और प्रेयर जी द्वारा इन्होंने ले हैंड प्रे हुई, तो उस दिन तो ये दर्द तो पूरी तरह फ्री हो चुके ने। इस गवाही लई यहोवा परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। तारीफ करेंगे पूरे मन से, पूरे जोर से। तो इन्हों का नाम सरबजीत है और राजियां के रहने वाले ने। ये दसते पे ने कि इन्हों का बेटा बाइक पर जा रहा सीगा, और एक अगों बाइक आई और इन्हों के बेटे की बाइक विच वज गई। और ये दस रहे ने कि मेरे बेटे के पिछे दो जने और बैठे सके, और ये दस रहे ने कि मेरा बेटा जो इस तरह बाइक के वज्या और सड़क के उपर डिगया, और दस रहे ने कि पिछों बहुत तेज एक कार आ रही सी जो वो बेटे के उपर चढ़न वाली सी, लेकिन परमेश्वर ने उन्होंने बचा के रखा। और इस गवाही के लिए खुदा का धन्यवाद करते हैं। शुभ दिन सामर्थ्य जिंदा नाम तारीफ करांगे खुदावंत परमेश्वर, तारीफ करांगे यहोवा परमेश्वर की। सिस्टर दा नाम सुखविंदर कौर आ, मक्खन मंडी दे रहण वाले आ। और इन्होंने दसिया कि एक महीने तो उन्होंने गले में दर्द सी, बहुत ज़्यादा दर्द रहिंदी सी। और इन्होंने दसिया कि वीरवार की मीटिंग ते आए और प्रेयर जी द्वारा वचन आया सी कि अपने सिर ते हाथ रख के अज अपनी चंगियाई नूं तुसी आप रिसीव करो। तो इन्होंने उसे समय रिसीव किया और विश्वास करके गए। और इन्होंने दसिया कि उस दिन तो मेरी जो गले की दर्द है मैं फ्री हो चुकी हाँ। इस गवाही लई यहोवा परमेश्वर का धन्यवाद कर दें। लोग सी जो पिछले संडे जो पत्थरी और रसौली वाले सी, वो आए ने सारे आए ने जो पत्थरी और रसौली वाले सी, समझ रहे हो। क्योंकि मैं तुहानू एक चीज जानदा कि जिहड़ी गल, क्योंकि वचन च लिखिया जिहड़ा वचन परमेश्वर दी वल्लों आउंदा आ, सुनो सुनो सारे, जो वचन किहदी वल्लों आउंदा आ, परमेश्वर दी वल्लों आंदा आ, वह प्रभाव रहित नहीं प्रभावशील आ। बोलो की आ, प्रभाव प्रभावशील आ, वह रहित नहीं है। और निश्चय वह जिन्ने भी लोग इस जगह पर खड़े से उन्होंने परमेश्वर फ्री कर चुका है। अगर विश्वास करते नहीं उस गल का कि मैनू परमेश्वर ने, मैनू खुदा दे आत्मा ने छूया आ, और मैं निश्चय जो परमेश्वर दे दास ने मेरे लिए बोलिया, बोलो मेरे लिए बोलिया है। अगर रोज उस गल धन्यवाद की भेट खुदा नूं चढ़ा रहे ने कि धन्यवाद परमेश्वर,
जो वचन तेरी वल्लों तेरे दास ते मुख तो मेरे लिए आया है और मेरे लिए हो गया है और मेरे लिए अगर तुसी रोज धन्यवाद कर रहे हो कि हाँ हो गया है आमीन परमेश्वर ताडा धन्यवाद जो तेरे दास ने कहा मेरे लिए हो गया क्योंकि वचन तेरी वल्लों आया है किदी वल्लों आया अगर तुसी रोज धन्यवाद कर रहे हो और खुदा नू अपने जीवन की पेट चढ़ा रहे हो तो तु फ्री हो बोलो की हो फ्री हो फ्री हो आप विश्वास कर दे हो कर दे हो कर दे विश्वास क्योंकि हर एक काम साढ़े विश्वास दे नाल होना है हर काम साढ़े विश्वास नाल होना समझ कि जिवें दा तुसी विश्वास करोगे तिवें दा होएगा बोलो की होएगा समझ हो घंटे आए सोइया वाले सोइया तो हाँ तुसी आओ अगर इन्हें सब जानते ने परमेश्वर बड़ी बरकत दवे जिन्होंने क्योंकि मैं चाहना हाँ कि हरेक बंदे दे जीवन च समझने हरेक बंदे नू विश्वास का नियम समझ आ जाए हाँ ठीक है तो नहीं मैं दसता हाँ तुम खड़े रहो तो जिस दिन इन्हें फर्स्ट डे पहले दिन प्रभु यीशु मसीह दे बारे पता लगा कि बारे पता लगा प्रभु यीशु मसीह दे बारे ये ज्यादा कुछ नहीं सी जानते वचन की कहता है यीशु मसीह कौन आ क्यों आया इस दुनिया च क्यों क्रूस ते मरिया आ इन्हां गल्लां तो वाकिफ नहीं सी पर इन्हां नूं एक जीवन चाहिदा सी और ये उस जीवन नूं पाउण दे लई ये हर एक जगह ते गए हर डॉक्टर दे कोल गए अपनी इलाज दे लई जिथे किसी ने कहा उत्थे गए अगर डॉक्टरां दा ट्रीटमेंट खत्म होया मैं जानता कि डॉक्टर कदी भी कोई डॉक्टर नहीं कहता कि क्योंकि डॉक्टर अपनी पढ़ाई दे मुताबिक जिवें दुष्ट आत्मावां जिवें असी किन्ने बुरी समझने हैं दुष्ट आत्मा जो इस संसार च नहीं डॉक्टर इस चीज़ का बिलीव नहीं करते विश्वास नहीं करते वो कहते ये कुछ नहीं होंदा पर खुद एक इन्ना पढ़िया लिखिया डॉक्टर समझने हैं उन्हें इन्हें खुद कहा कि जाओ तुसी जाके किसी नूं दिखाओ क्योंकि तुहाडी बीमारी जो है मैनू समझ नहीं आ रही मैं जो भी टेस्ट करदा कुछ आवे तो मैं इलाज करा ताडा और इन्हां दी हालत तुसी वेख दे अगर इन्हां नूं कोई जानदा आ इस सुक के इन्ने को गए सी क्योंकि कुछ भी खा पी नहीं सी सकते इन्हां दी कुछ भी गले चों अंदर कोई भी नमक मिर्च वाली चीज़ नूं ये बिल्कुल नहीं खा सकते सी कुछ जाला टैप इन्हां दे अंदर बनिया सी गले दे अंदर डॉक्टर इस तरह बोलते सी सफाई भी करते सी पर समझ नहीं आ रही सी कि बीमारी की है और एक दिन उस डॉक्टर ने भी इन्हां दे लई इस तरह बोलिया फिर जो तो डॉक्टर ने बोलिया कि जाओ तुसी किसी ने दिखाओ मैनू तो समझ नहीं आ रही मैं तुहाडा इलाज किदां करा और संसार विच जो बाबे सियाणे उन्हां दे कोल भी गए रखा तागे भी पवाले सब कुछ कर लिया पर फिर भी इन्हां नूं जीवन नहीं मिलिया समझ रहे हो और ये थक चुके सी अगर तुसी सुनो तो मेरा भी मन भर जांदा है मेरा भी मेरिया भी अखां च आंसू आ जांदे ने कि जदों ये कहिंदे सी कि सानू लास्ट किसी ने कहा कि होटिया हॉस्पिटल दिखा लो जे तुहाडा उत्थे बणदा आ कुछ तुहाडा और ये उत्थों भी आ गए और आटो च कहिंदे असीं आ रहे सी वापस ते वल्ले नहर जड़ी नहर आंदी वल्ले दे पुल तो और ये उत्थे आए और अपनी फैमिली नूं अपने पति नूं जो भी इन्हां दे नाल सी इन्हां नूं बोल कहिंदे आटो नूं खिलारो खिलारन दे लई कहा उन्हें सोचा पता नहीं की गल है जदों
आटू खड़ गया और आटू जदों खिलारिया और इन्होंने उन्होंने कहा कंडे ते खलो के मैनू तक्का दे दो कि दे दो मैनू मैं चाहना कि गल अपने मुख तो ही दसन। तो परमेश्वर जी का बहुत बहुत धन्यवाद है गुरु यसु मसीह के नाम से सचमुच मैनू भी याद आई गल। तो मैं अपने पति नूं आख्या कि मतलब मेरा इन्नी हालत खराब सी मैं उन्होंने आख्या कि तुम मैं इस तरह करो कि मैं थोड़ा जहा नहर च धक्का दे दो मैं कंडे दे खिलार दो फड़ के तो मैं छाल आपे मार दूंगी ये तो बस दसा कि दिनों की खेड होंगी आ सब आण के रिश्तेदार कोई भी किसी का बनता नहीं ये सच गल आ। अज तो मेरे बहुत सारे रिश्तेदार भैन भरा उस समय मैं कोई पुछता ही नहीं हों एवें मेरी जिंदगी हो गई सी। तो जो मैं अपने पति आख्या कि मैं बस नहर के कंडे ते खिलार दो छाल मैं आपे मार दूँ भोग तक बहुता आता मुड़ के आपे हौसला आ जाता वा क्योंकि इलाज इन्ना महंगा सी 70-75 हज़ार दे ही थले लग गए स फिर मैं आख्या कि मेरा बेटा कला कला वा जे गाड़ी मेरा इलाज कराते रहे कैंसर हो गई तो मतलब सिर पर छत भी नहीं रहनी इस करके मेरे मन के होंदा ही तो मेरा मन होंदा ही कि मैं मर जावा मैं इंज लगता होंदा ही कि जिदा मौत भी मेरे तो डरती आ मैं नहीं सी रब्बा जे मेरे लिए मौत हैगी तो मैं वो दे दे मैं मौत मंगती नहीं सा एवें का मेरा जीवन सी। तो समझ रहे हो तो मतलब ये दस रहे हैं कि मैं उन्होंने बोलिया कि मैं तुम फड़ के उस कंडे ते नहर दे दे कर दो धक्का दे दो बस चल मैं आपे मार दी थोड़े दिन दी खेल आ चौथे दिन भोग दसवें दिन मुड़ के किन्ने आना सब कुछ खत्म कहानी रोज रोज जो मेरे नाल तुसी विलक रहे हो आना जाना किन्ना औखा है क्योंकि कुछ हो नहीं रहा सी कुछ भी हो एक एक बंदा होंदा कोई इंसान जो पैसे नाल भी जीवन पा लेंदा बोलो कादे नाल पैसा खर्च के भी जीवन पर इन्हें खर्च के भी पैसा जीवन नहीं मिलिया और हर एक जगह ते गए और सब कुछ किया बोलो की है। इसलिए परमेश्वर का वचन सानू दसता है कि क्रूस की कथा सलीब की कहानी नाश होने वाले लिए मूर्खता है पर जे उद्धार उधार समझने उधार समझने जो दे नाम च छुटकारा पाते ने उस पाप तो उन्होंने लिए परमेश्वर की शक्ति है। और जिस दिन इन्हों प्रभु यीशु मसीह के बारे पता लगा उस नियम का तो इन्हों सिर्फ विश्वास करन दे लिए बोलिया कि विश्वास करना है ज़्यादा कुछ नहीं इन्हों दसिया विश्वास करना है तुम एक महीने का कर लो एक दिन का कर लो एक घंटे का कर लो एक मिनट का कर लो और ये कहते कि बड़े क्योंकि बड़े अपने जीवन तो परेशान से और बोलिया कि अगर इदा हो सकता तो मैं क्यों ना एक मिनट का विश्वास कर ला। और 18 साल की बीमारी तो इन्हों उस विश्वास न एक मिनट के विश्वास न परमेश्वर ने उस शाम 18 साल की बीमारी तो सारी आजाद करता और अज ये तुहाडे सामने खड़े ने हुण तो इन्निया भलाइया ने इन्निया गवाइया ने और इन्ने कम ने खुदा दे इन्हां दे जीवन समझदे हो क्योंकि परमेश्वर महान है। बोलो की है परमेश्वर महान है इंसान दे सोच ते समझ तो भी की करदा है जो काम 18 साल च नहीं होया खुदा ने एक दिन च और कुछ ही पलां दे विच की कीता फरी कीता और सब नू करना चाहता है जो ते विश्वास रखते ने शर्मांदे नहीं उहदे नाम तो और अपने विश्वास विच खड़े रहिंदे ने ते अड़े रहिंदे ने और वह गवाही ना लाणगे। आमीन जोर से तारीफ करेंगे खुदा की जोर से
हम फिर से खुदा की उस प्रस्तुति उसकी महिमा में जाएंगे, उसकी आराधना में जाएंगे। ईश्वरशिप सॉन्ग के साथ हम और भी खुदा के मसीह को, उसके आनंद को अपने जीवन में लेंगे। कितने लोग लेने चाहते हैं, कैसे लेना चाहते हैं? उसके आनंद को, उसके मसीह को कैसे लेना चाहते हैं, कैसे आनंद लेना चाहते हैं? बैठे बैठे हालेलुया, जैसे आपकी इच्छा है। हालेलुया, खुशियां दिया चढ़ियां लग जावन, सब गम दिया तू पाट जावन। I'm not afraid to die.
करें सब आज के वचन के लिए सब अपने हाथों को उठाकर मांगें खुदा से आज चाहत करें कि परमेश्वर निश्चय आज तेरा वचन मेरी हर एक जरूरत को मेरे मन के व्यक्तिगत जो विचार हैं उनको आज दूर करें मांगे मांगे सब दिल से चाहत से मांगे कि आज का वचन खुदा मेरे जीवन में बड़े मसे के साथ काम करे मांगे मांगे दिल से मांगे मांगे दिल से कि परमेश्वर आज का वचन मेरे जीवन में 100 गुना फल लाए आज का वचन मेरे जीवन में 100 गुना फल लाए कोई अंधकार की शक्तियां मेरे जीवन से आज के वचन को चुराए ना तेरा वचन मेरे जीवन में जगह पाए मेरे परमेश्वर तेरा वचन मेरे जीवन में जगह पाए और फलों को लेकर आए फलों को पैदा करे मेरे परमेश्वर जैसे तूने अपने नाम से ज्यादा महत्व अपने वचन नु दिता तू निश्चय मेरे परमेश्वर आदे वचन नु समझन दे लई मैनु समझ ते बुद्धि दे मैनु समझ और बुद्धि दे खुदा अज दा वचन मेरे जीवन च आदे वचन नु परमेश्वर मैं ग्रहण कर सका मैनु ग्रहण करने वाला मन दे मैनु दिल दे परमेश्वर ऐसा समझन दे ली समस और बुद्धि ताकि मेरे परमेश्वर मेरा तेरे राज्य च आना और बुलाया जाना व्यर्थ ना होई परमेश्वर मेरे जीवन दी आत्मिक उन्नति दा कारण बने परमेश्वर दा वचन तेरा मेरे जीवन दी आत्मिक उन्नति दा कारण बने हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर आज दा समा
मेरी उन्नति और आशीष का कारण बने। मेरे हर उस विचार तो, हर उस बोझ तो जिस तो मैं परेशान हाँ, अज का तेरा वचन मैनू आजाद करे, तेरा वचन मैनू आजाद करे। आमीन। मैं एक चीज तुहानू दसदा, जिन्ने लोग अपने जीवन नू परमेश्वर दे वचन दे मुताबिक चलाउंदे ने, बोलो जिन्ने लोग, जिन्ने भी लोग खुदा ते विश्वास करदे ने और अपने जीवन नू परमेश्वर दे वचन अनुसार चला रहे ने, वो कभी भी इस जीवन च ठेडा नहीं खाणगे, ठोकर नहीं खाणगे। मैं सच्ची कहना है। बैठ जाओ, सब बैठ जाओ अपनी जगह पे। क्योंकि असीं जानते हाँ कि जिस परमेश्वर ने इस दुनिया नू रचिया ते बनाया है, सुनो सब ध्यान नाल सुनो सब, जिस खुदा ने इस दुनिया नू, जिस परमात्मा ने इस दुनिया नू रचिया ते बनाया है, उन्हें इस तरह नहीं किया कि बना के, सुनो सब समझो ध्यान नाल, इधर अपने ध्यान और अपने मन नू लगाओ। तो इस तरह नहीं है कि उन्होंने उस परमेश्वर ने इस दुनिया नू बना के, समझ रहे हो, तो बना के तो बोलिया हूँ मैं लभो मैं कित्थे हैं। उस सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने जिन्हें इस दुनिया नू, इस काश और पृथ्वी नू और सब कुछ बना के उन्हें अपना वचन भी देता है। बोलो कि देता उन्हें अपना अपना वचन भी देता है। ऐसा नहीं है कि अपना वचन नहीं देता। इदा नहीं परमेश्वर ने किया कि इस दुनिया नू बना के बोलिया लभो ते मरो ते मुश्किलां च ते लभो मैं कित्थे हैं, उन्हें इदा नहीं किया। समझ रहे हो, समझ रहे? परमेश्वर ने जदों का इंसान नू बनाया है, समझ रहे हो, जिस समय तो परमेश्वर ने इंसान नू बनाया है, एक समा सी लिखिया जदों परमेश्वर इंसान नू बना के ते पछताया। पता क्यों? क्योंकि पाप आन दे कारण उन्हां दे जीवन च लिखिया जो कुछ भी उत्पन्न हुंदा सी निरंतर बुरा ही हुंदा सी। की हुंदा सी? बुरा ही हुंदा सी। असीं जानदे हां कि जिहड़ा इस पृथ्वी उत्ते पहला मनुष्य सी उहदी किन्नी उम्र सी कोई जानदा है? आदम दी किन्नी उम्र सी? बोलो किन्नी उम्र सी? पता आपनू? पहले मनुष्य दी जो उम्र सी किन्नी सी? 900। सीख लो लागे वाले, सीख लो, परमेश्वर दीआं गल्लां नूं मन विच रखना चाहीदा है। किन्ने साल सी? 930 साल। इस धरती उत्ते जिहड़ा पहला मनुष्य जिहड़ा परमेश्वर ने कातो बनाया मिट्टी तो, समझने, उस तो बाद पाप आने के कारण, क्योंकि पहला मनुष्य मिट्टी का बनया, पवित्र सी, उहदे जीवन च उहदे खून च पाप नहीं सी। बोलो उहदे खून च पाप? पर आप पाप आने के कारण इंसान के जीवन च बड़ा कुछ आ गया, कलेश आ गए, विरोध, फुट्टा, कई कुछ आ गया, समझ गए। और एक समय अगर तुसी इस बाइबल पवित्र वचन नू पढ़ते हो या सुनते हो तो लिखा एक समय परमेश्वर इंसान नू बना के पछताया। बोलो की कीता? क्योंकि लिखा जो कुछ भी इंसान के जीवन च उत्पन्न हुंदा सी निरंतर बुराई, मतलब बुरा उत्पन्न हुंदा सी, समझ रहे हो। और फिर परमेश्वर ने जो इन्नी एज सी शुरुआत विच जिन्ने भी पृथ्वी ते आदम तो बाद जिन्नी उम्र हुई
930 साल तो किसी की 800, 850, 700 साल समझनी है और 500 साल तक और लास्ट समय परमेश्वर ने कहा मेरा आत्मा मनुख नाल कद तक लो विवाद करेगा, मेरा आत्मा मनुष्य दे नाल कद तक लो विवाद करेगा, क्योंकि वो जो मैं इन्हों कहना उदा करते नहीं है। इसलिए परमेश्वर ने कहा मैं इंसान की आयु नी उम्र कटा के हूँ किन्नी कर दांगा, सिर्फ 120 वरे, सिर्फ किन्नी 120 वरे। और अज परमेश्वर ने इस दुनिया के अंदर मनुष्य की उम्र 120 साल निश्चिंत करती, समझ एक सीमित करती कि 120 साल तक, पर अज पृथ्वी के उत्ते कोई भी मनुष्य इन्ना लंबा जी नहीं पाता। क्यों नहीं पाता पता है? क्यों नहीं पाता? क्योंकि वो अंदर किदा गुण नहीं है, किदे गुण नहीं है, समझ। इसलिए परमेश्वर ने कहा जिदे अंदर मेरे गुण नहीं है, अजय अंधा और धुंधला वेखदा है, कि वेखदा है उन्हें घट मोटा दिखाई देता है। इसलिए परमेश्वर सानू अपने वचन में समझाता है, बोले की करते हैं परमेश्वर अपने वचन में सानू समझाते हैं, साढ़े नाल गल करते हैं कि तुसी किस तरह चलो और किवें करो, अपने जीवन च किवें चलो और किस तरह मेरे नाल चलो और किस तरह मेरी गल्लां नू अपने जीवन च ग्रहण करो और फिर उस तरह करो। जब तक असीं उन्हां गल्लां नू फड़ांगे नहीं साडा जीवन बदलेगा नहीं, साडे जीवन च उन्नति नहीं आएगी, असीं बीमार रहांगे, असीं प्रॉब्लम च मुश्किल च रहांगे, साडा मन कदी वह चीज़ां विच नहीं आएगा जिन्हां च परमेश्वर ने सानू करन दे लई अपना वचन दिता। इसलिए आओ असीं एक वचन देखिए फिलिप्पियों दी पत्री उहदा 2 अध्याय उहदी 1 आयत तो असीं पढ़ांगे। पढ़ो पढ़ो जल्दी। यदि मसीह में कुछ शांति और प्रेम से डाडस और आत्मा की सहभागिता और कुछ करुणा और दया है, यदि मसीह में कुछ शांति और प्रेम में डांडस और आत्मा की सहभागिता और कुछ करुणा और दया है, जैसे कहने हैं कि हुण साड़ी सांझ किदे नाल है, साड़ी सहभागिता किदे नाल है, कहने ना सी कि साड़ी सांझ किदे नाल है, वो सच्चे परमेश्वर नाल है जिन्हों असी एक दिन जानते नहीं सी, बोलो असी जानते नहीं सी, पर जे अज असी कहने हैं कि साड़ी सांझ उस खुदा दे नाल है जिन्हों असी जानते नहीं है पर अज जान गए हैं, तो पर की करो अगे पढ़ो। तो मेरा यह आनंद पूरा करो कि एक मन रहो और एक ही प्रेम, एक ही चित्त और एक ही मनसा रखो। हाँ, तो मेरा जे आनंद पूरा करो, पौलुस ने फिलिप्पियों दे लोकां नूं कहा मेरा यह आनंद पूरा करो, किवें रहो, एक मन, एक ही प्रेम, एक ही चित्त और एक ही प्रेम और एक ही चित्त और एक ही मनसा रखो, और विरोध या झूठी बड़ाई के लिए कुछ ना करो। हाँ, पर दीनता से एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो। हाँ, विरोध या झूठी बड़ाई के लिए कुछ भी ना करो, बड़ाई समझने अपनी महिमा दे ली, पर की करो दीनता से एक दूसरे से, एक दूसरे को अपने से अच्छा समझो, और हर एक अपने ही हित की नहीं वरन दूसरों के हित की भी चिंता करे। हाँ, और जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। हाँ, तो सिर्फ अपने हित दी नहीं दूसरे दे हित दी भी की करो, चिंता करो, और जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी हो, जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था वैसा तुम्हारा भी हो। असी जानते कि यीशु मसीह का स्वभाव कैसा सी, जानते ना, असी यीशु मसीह दे जैसा स्वभाव सी,
वो किवें दा सुभाव सी उहदा समझदे आ अर अज उही सुभाव अगर साडे अंदर आ ते असी उहदे आ बोलो की असी क्योंकि यीशु मसीह ने दुश्मन नाल वी की कीता प्रेम कीता जिन्हां ने उहनूं बुरा भला किया फिर भी उन्हें की कीता प्रेम कीता और इसीलिए लिखे आगे आगे पढ़ना जिसने परमेश्वर के सब रूप में होकर भी परमेश्वर के लिए परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तु ना समझा जिसने परमेश्वर के सब रूप में होकर भी परमेश्वर के तुल्य होने को अपने आपके अपने वश में रखने की वस्तु ना समझा क्योंकि यीशु मसीह हर एक चीज का अधिकारी सी क्योंकि सारा अधिकार इस काश और पृथ्वी हर एक चीज का किदे कोल सी पर लिखिया की बन गया सब कुछ मालिक सब चीजों का मालिक होने के बावजूद भी समझ रहे हो वो की बनिया एक आम मनुष्य बोलो की बन गया एक आम मनुष्य बन गया आम अधिकारी सी सब चीजों का सामर सी सब कुछ उहदे कोल सी पर लिखिया आम मनुष्य बन के तो कादा रूप धारण कर लिया दास दा कादा रूप धारण किया उन्हें दास दा और मनुष्य की समानता में हो गया और मनुष्य के रूप में प्रगट होकर अपने आप को दीन किया बोलो की किया उन्हें मनुष्य के रूप में प्रगट होकर समझने क्योंकि असी जानते हैं सच्चा खुदा क्योंकि परमेश्वर तो की है एक आत्मा है स्पिरिट है पर लिखे हुए इंसान की समानता दे विच आके एक इंसान के रूप में आके उन्हें अपने स्वभाव नु इस दुनिया च की किया प्रकट किया अपने जीवन तो की किया एक आम इंसान के रूप में आके इस दुनिया में उस परमेश्वर के स्वभाव नु एक मानस देह दे विच आके दीन बन के की किया उन्हें इस दुनिया च अपने स्वभाव नु प्रकट किया और लिखा जहां तक आज्ञाकारी रहा कि मृत्यु हां क्रूस की मृत्यु भी सह ली इस कारण परमेश्वर ने उसे अति महान किया और उसको वह नाम दिया जो सब नामों में श्रेष्ठ है बोलो हालेलुया आमेन और परमेश्वर तनु भी अति महान तनु भी इस दुनिया च उच्चा करना चाहता है एक तनु भी नाम देना चाहता है बोलो कि देना चाहता है पर जैसी आज्ञाकारी जैसी प्रभु ने की अपने जीवन तो उस परमेश्वर ने इस दुनिया च उस खुदा दे स्वभाव नु प्रकट किया आज सानू भी जरूरत है कि असी कि दे स्वभाव नु प्रकट करिए बोलो कि दे स्वभाव नु प्रकट करिए समझ ताकि अगां तो परमेश्वर का वचन दसदा असी उहदे गुलाम ना होइए कदे पाप दे ते पाप दी प्रभुता साडे उत्ते ना होवे इसलिए असी किदे वर्गे बन जाइए बोलो सब किदे वर्गे बन जाइए उस मसीह वर्गे समझने हो ताकि असी अगां तो पाप दे गुलाम दे दास ना होइए समझने ते पाप दी प्रभुता साडे उत्ते ना होए पाप दी प्रभुता कदों हुंदी है साडे जीवन ते असी जानदे हां कदों हुंदी है जदों असी परमेश्वर की आज्ञाकारी नहीं करते असी परमेश्वर दियां गल्लां विच नहीं चलते उहदे वचनां नूं अपने जीवन च नहीं पूरियां करते तदों पाप की प्रभुता की हुंदी है साडे उत्ते हुंदी है पर जदों असी इह गल्लां नूं नहीं मनदे समझदे अज दे जो अज दा विश्वासी है अज दा मसीह है समझदे थोड़े दिन पहले ही इसे संगति चो एक भैन सी जो खुदा ते विश्वास करती है पर ज
जिवें चलना उस तरह चलती नहीं। अचानक उदे पशु चिके उन्होंने मझां गावां रखियां उदे जीवन च इस तरह हालात आया उदे पशु दे तो मैं तो प्रेयर नहीं की टीम चो मैं इस तरह किसी नूं बोलिया कि प्रेयर करो तुसीं इन्हां दे लई। उन्होंने समझाया भी गाइड भी किया पर विश्वास नहीं कर पाए उस तरह विश्वास नहीं कर पाए दीनता दे विच रह के कादे विच रह के दीनता दे विच रह के। तो परमेश्वर का काम भी नहीं होया बोलो उहदे जीवन च काम भी नहीं होया। और दो दिन बाद वो दूसरे नूं कह रहे ने कि मेरे वल्लों कि साड़ी तो गल ही नहीं सुनते साडे नाल ते गल ही नहीं करते कि नहीं करते साडे नाल गल नहीं करते। तो उन्होंने बोलिया कि अगर नहीं साडे नाल गल करनी तो फिर असी होर फंडा फुंडा करा लैने फिर मज ते होर की है बोलो की है फंडा करा लें। मेरा गल सुन के जो मैं पता लगा मेरा हिरदे सच्ची मेरा हिरदे फट गया मेरा मन छिद गया उस गल नूं सुन के कि क्योंकि मसीह दा सुभाव नहीं है। मेरा हिरदे मन छिद गया उन्हें गल नूं सुन के कि नहीं आते फिर असी फांडा करा लैने नहीं साड़ी सुनते तो नहीं करना तो फिर असी फांडा करा लैने। मेरा मन छिद गया फिर मैं उन्हें समझाया गल की और समझाया कि आप सिर्फ इन्ना विश्वास कर दे हो प्रभु नूं इन्ना ही प्रेम कर दे हो कि अगर एक सैकंड दे लई मतलब तुसी इन्नी जल्दी अपना मन फिरा लिया इन्नी जल्दी परमेश्वर तो मन फिरा लिया कि हल्का जा भी हल्का जा हालात ने तेनू छूया समझ जिवें दाऊद नूं अय्यूब नूं परमेश्वर ने कहा कि तू बहुतियां नूं शिक्षा दिती कई लोग दूजियां नूं दसदे नहीं पर जो वारी अपनी आती है तो अय्यूब नूं भी परमेश्वर ने कहा तू बहुतियां नूं शिक्षा दिती समझाया है पर जी हालात ने तेनू छूया है विपत्ति ने तेनू छूया तो तू निराश हो ही जाना है किवें हो जाना है निराश हो जाना तुम्हें एक सैकंड के अंदर उन्होंने अंदरों मसीह का उस स्वभाव प्रेम की हो गया खत्म हो गया की हो गया एक सैकंड के अंदर उस स्वभाव खत्म हो गया यीशु मसीह का और बोलिया नहीं आते असं चलते हैं। और अज का विश्वासी ये है बोलो अज का विश्वासी की है ये है जिवें असं जानते हैं कि असी जिहड़े जिन्ने भी असी परमेश्वर ते विश्वास करते हैं कि वह परमेश्वर ऐसा परमेश्वर है बोले ऐसा परमेश्वर है कि वह साड़ी सुनदा नहीं है जां साड़े जीवन च वह अपनी इच्छा नूं पूरा नहीं करता। पर जे असी सिर्फ कम तक सीमित हैं कि जे वह करेगा तो असी उत्ते विश्वास करांगे असी चलांगे जे नहीं करा तो आओ अही नहीं जाना जुड़ा अही नहीं करना कुछ समझदे हो जो करेगा तो असी चलेंगे उहदे नाल जे नहीं करेगा तो असी साडा वो परमेश्वर नहीं है पर ऐसा परमेश्वर नहीं समझ रहे हो। पर असी शास्त्र विच अगर असी वेखीए बाइबल नूं तो कनानी स्त्री जो किहदे कोल आई प्रभु दे कोल आई लिखिया उहदी बच्ची नूं दुष्ट आत्मा सी और प्रभु दे कोल आई कि मेरी बच्ची नूं की कर दे चंगा कर दे की कर दे मेरी बच्ची नूं चंगा कर दे। तो यीशु मसीह ने कहा मैं इज़राइल दियां खोईयां होईयां भेड्डां तो अलावा किसी और दे कोल नहीं आया क्योंकि यीशु मसीह सिर्फ यहूदियां दे लई आया अन्य जातियां लई नहीं आया। अज तो परमेश्वर की कृपा इस पूरे जगत ते संसार उत्ते हुई है कि हर एक जाति समझदे आ क्योंकि शुरू विच यीशु मसीह सिर्फ यहूदियां दे लई आया अन्य जातियों के लिए नहीं आ जो अदर कौम्स जातियां उन्होंने लिए नहीं आ पर अज खुदा का अनुग्रह सब जातियों उत्ते होया। तो उन्हें उन्हें कहा मैं इज़राइल दियां खोईयां होईयां भेड्डां तो अलावा किसी होर कोल नहीं आया। तो यीशु मसीह ने फिर उन्हें स्त्री नूं कहा चंगी गल नहीं है कि बच्चों की रोटी लैके तो कुत्तियां नूं पाई जाए किवें शब्द बोलिया
चंगी गल नहीं है कि बच्चों की रोटी लैके कुत्तियां नूं पाई जाए। समझने कैसा शब्द बोलिया, कठोर शब्द। और वो स्त्री दीन सी, बोलो कि सी, जिवें अज के लोग दीन नहीं है, क्योंकि अज के लोगों के अंदर किदा सुभाव नहीं है, किदा मन नहीं है। तूने बड़ी दीनता दे नाल, बड़ी नम्रता दे नाल, होर नीवे हो के अज के विश्वासी नूं किसी नूं कुछ बोल दो हल्का जा, समझने तो चट की हुंदा है, नहीं आते फिर अहीं उत्थे चल जाने हैं, सानू की है। समझने मैं सच्ची तुहानू दसदा, कोई भी इंसान अगर खराब मन नाल किते भी जाएगा, खुदा दा आत्मा दे जीवन च कम नहीं करेगा जब तक वो अपने मन नू सही नहीं करेगा। बोलो की नहीं करेगा, जब तक अपने मन नू की नहीं करेगा, सही नहीं करेगा। मैं सच्ची कहना, खराब मन लैके तुसीं किते भी चले जाओ, किसी मैं कौर किसी इस जगह ते कोई साढ़े को सिस्टर एक भैन आती सी, हाँ एक छोटी जी गल कारण, छोटी जी गल दे कारण, हालांकि मेरे मन में भी कुछ नहीं है, मेरे मन च भी कुछ नहीं है, पता नहीं वो किसी कारण हॉस्पिटल चलेगी, हाँ दिल च तो कोई भी नहीं। और उन्हें मन च आ गया कि मेरे नाल इन्होंने गल नहीं की, मेरे लिए आपे कॉल की और आपे फोन करके मेरे ना गल करके, तो मैं पूछा किवें हो, ठीक हो? बोलिया हाँ जी। मैं क्या बड़ी विद्या गल है, मैं क्या परमेश्वर नूं और भी उच्चा करी। मैं गल आपे फोन करके गल करके मैं हाल चाल पूछा और बिल्कुल वधिया। और थोड़े समय बाद मैं पता लगा उन्हें मन खराब कर लिया कि असी कॉल की है और सानू इन्ना नहीं कहा कि मेरे उत्ते प्रार्थना कर दो, की कर दो, और मन खराब करके संगति नू छड़ दिता। बस इस तरह ही पता नहीं कित्थे किवें मन लगा लिया अपना और अज तक अपने हालात विच फसी। समझने इसलिए खराब मन, बोलो खराब मन कितने भी तुसी लैके जाओ, परमेश्वर दा आत्मा उहदे जीवन च कम करेगा नहीं है। पर जी इंसान दीन है, जिवें उस उन्हें किन्ना दीनता दे नाल किया, कठोर शब्द यीशु मसीह ने बोले उन्हूं कि चंगी गल नहीं है कि बच्चियां दी रोटी लैके कुत्तियां नूं पाई जाए। तो उन्हें दीनता दे नाल और भी अपने आप नूं नीवा किया, बोलिया कि जिस मेज तो, समझने कुत्ते अपना ढिड भरते ने, उन्हें कुत्तियां तो अपने अपने आप नूं की बनाता, कतूरे, कुत्तियां तो की बनाता, कतूरे बनाता, और भी अपने आप नूं की कर लिया, नीवा कर लिया, कि जिस मेज तो वो खांदे ने उहदा चूर पूर खा के वह कतूरे भी की करते ने, अपना पेट भरते ने। यीशु मसीह ने उस स्त्री की दीनता और उस विश्वास नूं वेख के क्या अपनी बच्ची नूं मेरे को लेके आ, क्या मैं अपनी बच्ची नूं मेरे को लेके आ। जबकि असीं जानते हैं कि यीशु मसीह ने उन्हें साफ किन्ने कठोर शब्दों च बोलिया, पर उहदी दीनता और उहदी नम्रता ने उस चंगियाई नूं की कर लिया, प्राप्त कर लिया। इसलिए अज का जो विश्वासी है अज उन्हें गलों नू सह नहीं पाता अपने जीवन च, इसलिए जरूरत है क्यों क्या कि जिहो जिहा सुभाअ यीशु मसीह दा तिवें दा तुहाडा भी होवे। अगर उस सुभाव साडे अंदर नहीं है तो यीशु मसीह साडे अंदर नहीं है। फिर उहदा वचन भी, इसलिए यीशु मसीह ने कहा मेरा वचन तुहाडे जीवन च जगह नहीं पाता, कि नहीं पाता मेरा वचन तुहाडे जीवन च जगह नहीं पाता। जगह तो जगह तद ही पाएगा जे असी अपने आप नूं उहदे सामने की करांगे, नीवा करांगे। बोलो की करांगे, असी नीवा करांगे। जब तक असी नीवा नहीं करांगे अपने आप नूं, तद तक असी परमेश्वर नूं नहीं पा सकते। बोलो की नहीं पा सकते, नहीं पा सकते, असी उहनूं अपने जीवन च नहीं वेख सकते। इसलिए उस परमेश्वर दे सन्मुख होके असी जानते हो
इस दुनिया का बादशाह होके सारी कायनात का अधिकारी मालिक होने के बावजूद भी वो कित्थे आया, समझने कित्थे आया, उस पूरी कायनात ते पूरी दुनिया होती है और फिर भी उन्हें इत्थे जगह नहीं मिली, उन्हें कित्थे रखा गया, एक छोटी जी कित्थे रखा गया, एक छोटी जी चरनी एक खुरली दे विच उन्हें अपना जन्म लिया। बादशाह होके भी अपने आप नूं कित्थे पैदा किया, उन्हें सारी दुनिया का अधिकारी सी, क्योंकि उन्हें इस दुनिया नूं अपनी जन्म की शुरुआत तो ही अपने स्वभाव नूं अपने गुण नूं इस दुनिया च प्रकट किया। बोलो की किया, बादशाह होके भी उन्हें अपना जन्म कित्थे लिया, एक चरनी च एक खुरली च थोड़ी जी जगह, क्योंकि सब कुछ किदा सी, सारा कुछ किदा आ उस परमेश्वर दा आ, पर फिर भी उन्हें अपने आप नूं देखो इस दुनिया च, क्योंकि सब कुछ तो ओहदा आ, और फिर भी अपने आप नूं एक चरनी च एक खुरली च जन्म दे रहा, समझने है? और अज दे लोग समझने है? छोटी जी गल तो अपने मन नूं की कर लेंदे ने, खराब कर लेते। इसलिए जरूरी है कि जैसा स्वभाव यीशु मसीह दा है वैसा तुहाडा भी होवे, क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्षपात नहीं करता, वह सबना इक्वल प्रेम करता है और सब के जीवन नूं उच्चा करना चाहता, सबनों वधाना चाहता है, समझने है? लिखिया अगर तुसी पढ़ो तो अब्राहम के जीवन च 24 साल बीत के और 24 साल बाद भी परमेश्वर ने दर्शन दे के एक गल कही कि अब्राहम मेरी उपस्थिति च चल और सिद्ध हो। क्यों? 24 साल बाद भी परमेश्वर ने अब्राहम नूं आके इक्को ही गल बोली कि मेरी उपस्थिति च चल और की हो, सिद्ध हो, समझने हो? जब तक असी उन्हां गल्लां च सिद्ध नहीं होवांगे, पूरे नहीं होवांगे, तद तक असी किन्नू नहीं पा सकते, किन्नू नहीं वेख सकते अपने जीवन च, समझने हो? तो इस करके अज असी विश्वास तो करते हैं कि हाँ यीशु मसीह साढ़े पाप के लिए मरिया, गुनाह के लिए मरिया, समझने हैं? असी विश्वास तो करते हैं, असी कहने हैं कि हाँ असी पापी सी और साढ़े गुनाह लिए मरिया, उन्हें सानू जीवन दिता है और असी उहदे राज्य के अधिकारी हैं, पर असी तद ही राज्य के अधिकारी बन सकते हैं जे असी पूरी रीति नाल, समझ रहे हो, उहदे सुभाउ नूं उहदे जीवन नूं अपने जीवन च पाइए। और यही गलती शुरुआत विच इजरायली लोकां ने कीती, किन्हां ने कीती? इजरायलियां ने कीती। आओ इस वचन नूं असीं देखांगे ताकि तुहानूं पता लगे, जकरियां दी पुस्तक जकरिया सत अध्याय उदी 8 तो असी पढ़ांगे। इस जगह ते लिखिया, फिर यहोवा का जे वचन जकरिया के पास पहुंचा, सेनाओं के यहोवा ने यूं कहा है, खरियाई से न्याय चुकाना और एक दूसरे के साथ कृपा और दया से काम करना। कैसे करना? सेनाओं के यहोवा ने यूं कहा है कि खरियाई से न्याय चुकाना और एक दूसरे के साथ कृपा और दया से काम करना, ना तो विधवा पर अंधेर करना, ना अनाथों पर, ना परदेशी पर, और ना दीन जन पर, और ना अपने अपने मन में एक दूसरे की हानि की कल्पना करना। क्या ना करना? ना अपने अपने मन में एक दूसरे की हानि की कल्पना करना, पर जिन्होंने
चित्त लगाना ना चाहा और हट किया और अपने कानों को बंद कर लिया ताकि सुन ना सके। क्या ना करें? तो परमेश्वर ने अपना वचन तो इजराइलियों ने दिता, उन्होंने उन्होंने स्वभाव विच बदल दे ले, पर उन्होंने अपने आप को बदलिया नहीं। उन्होंने गल्लां च बोलो परमेश्वर ने अपना वचन उन्होंने उन्होंने स्वभाव को बदल दे ले अपना वचन दिता, पर उन्होंने सुन के भी लिखिया अपने स्वभाव को अपने मन को बदलिया नहीं। हठ मतलब हठ समझते हैं, हठ इंसान कदों करता है, उन्होंने जिन्ना भी चाहे सिखाओ कि नहीं ये चीज गलत है, देख समझे जिन्ना भी चाहे उन्होंने सिखाओ, वो फिर भी कहता नहीं मैं इदा ही करना है, मैं की करना है, मैं इदा ही करना। तो परमेश्वर ने उन्होंने स्वभाव को बदलने लिए अपना वचन ते दिता, पर लिखिया उन्होंने सुनना ना चाहिए और हठ किया। हठ नूं असीं होर की कहांगे, हठ शब्द नूं असीं होर की कहांगे, जां अपनी मन मर्जी कीती। बोलो की कीती उन्होंने, अपनी मन मर्जी कीती। जिवें परमेश्वर ने उन्हां नूं कहा कि अपने अपने मन में एक दूसरे की हानि की कल्पना ना करना, मतलब दूसरे का जिवें नुकसान ना करना। की नहीं करना? जिवें अज पढ़िया असीं अपने हित की नहीं दूसरे के हित की भी की करो, चिंता करो। मसीहत जीवन इस तो ही प्रकट होंदा। बोलो अपने हित की नहीं, किवें क्या? अगर तुहाडी सांझ आ, अज तुसीं चाहुंदे हो कि मैं किहदे ते विश्वास करदा और मेरा गुरु कौन आ, कौन मेरे जीवन के पाप के लिए बलिदान होया, समझदे हो? तो सिर्फ अपने हित की नहीं दूसरे के हित की भी की करो, चिंता करो। तो अपने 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 मन में क्या की क्या हानि की कल्पना नहीं करनी, दूसरे का नुकसान नहीं करना। जिवें यीशु मसीह तू पिता का संदेश लैके गए हैं, जिन्हें नगरों च भी गए, उन्होंने नगर वाले ने भी पत्थर उठाए और मारन के लिए की हो गए तैयार हो, समझ? तद भी यीशु मसीह ने की किया, एक नगर विच यीशु मसीह ने जाना सी और उस नगर के लोगों ने उन्होंने जान नहीं दिता। पत्र यूहन्ना ने कहा कि प्रभु जी तुसी आज्ञा दो, हुणे की दो, हुणे आज्ञा दो, असी स्वर्ग तो अग बरसाइए तो इस नगर का की कर दईए, नाश कर दईए। अगर तुसी कहिंदे हो सानू आज्ञा दो, असी हुणे ही बोलांगे तो स्वर्ग तो, क्योंकि जानदे सी, समझदे आ। पर यीशु मसीह ने उन्हां नूं डांटिया, की कीता? डांटिया। और उन्होंने बोलिया तुसी जानदे नहीं तुसी किस आत्मा तो, मनुष्य का पुत्र इस दुनिया च किसी के प्राण नूं नाश करन दे लई नहीं, उहदे जीवन नूं बचाउन दे लई आया। बोलो की आया? मनुष्य का पुत्र किसी के मनुष्य के प्राण नूं नाश करन दे लई नहीं, उहनूं बचाउन दे लई आया, समझ रहे हो? इसलिए इजराइलियां नूं भी, क्योंकि यीशु मसीह दे समझदे आ ना, अगर वह भी इंसान वर्गा हुंदा उहदे कोल पावर सी, सामर सी, अज शायद समझदे आ, वह खास होके भी आम बनिया। की बनिया? और एक दास का स्वरूप, मतलब अपने आप ने शून्य कर लिया, बहुत दीन बन गया, समझदे आ। इसलिए अगर वह बनिया तो परमेश्वर ने उन्हें की किया? अति महान किया। अज भी परमेश्वर इस दुनिया च अपने लोगों को उच्चा करना चाहता, उन्होंने हर बीमारी तो, हर मुश्किल तो, हर बोझ तो फ्री करना चाहता है, पर जब तक उन्होंने अंदर कि स्वभाव नहीं आएगा, कि वचन उन्होंने जीवन जगह नहीं पाएगा, तद तक उन्हें वेख नहीं सकते, समझते हैं? इसी करके अज इंसान अधूरा है, समझते हैं? और परमेश्वर कहा मेरी प्रजा ज्ञान बिना की हो रही है, नाश हो रही। तो किवें क्या अपने अपने मन में की नहीं करनी, उन्होंने हानि की कल्पना नहीं करनी। लिखा उन्होंने सुनना नहीं चाहा और हट किया और कानों को बंद कर लिया ताकि सुन ना सके। क्या ना करे? जिवें एक विश्वासी नूं पता है कि मेरे परमेश्वर ने मैनूं की आज्ञावां दित्तियां और मैं किवें किवें करना और किदां किदां चलना, वह जानता है।
पर जानते हुए भी वो करता नहीं है। उन्हें पता इस बाइबल च परमेश्वर ने मैंने इस तरह किया है, ये आज्ञा मानी और मैं कर नहीं आया, पर फिर भी वो नहीं करता, जानता होया भी नहीं करता, और जी जानता होया भी नहीं करता तो पाप कर रहा है। बोलो की कर रहा है, और पाप की मजदूरी की है, बोलो की है, मौत या मौत। अगर वो जानता इस चीजा फिर भी जानता होया भी वो फिर भी वो चीज उदा ही कर रहा तो पाप की मजदूरी मौत या मौत। बोलो की है, पाप की मजदूरी मौत है। इसलिए जो परमेश्वर ने इंसान नू बनाया शुरुआत विच, बोलो की है, बनाया तो उन्हें शुरुआत च भी अपने स्वरूप ते इंसान ने किदा बनाया अपने वर्गा, पहले मनुष्य ने किदा बनाया अपने जिया अपने वर्गा, समझने है? पर पाप आने के कारण उदे जीवन चो जिहड़ा परमेश्वर का स्वभाव सी की हो गया, वो खत्म हो गया। पर एक दिन परमेश्वर ने चाहा कि है ना, परमेश्वर ने चाहा कि मैं इस पृथ्वी के उपर सब मनुष्यों का की कर दांगा, नाश कर दांगा, की कर दांगा, खत्म कर दांगा मनुख जाति, क्योंकि वह बना के पछताया, समझने। पर फिर भी एक ऐसा जन सी इस धरती के उपर जो लिखिया परमेश्वर दे नाल खरा सी, और किदे किदे नाल चलदा सी, क्योंकि खरा व्यक्ति ही उदा चल सकदा, दूजा नहीं। नहीं तो अज दा विश्वासी किदा है, जे नहीं है तो आप फिर फांडा करा लें जी, आप इदा कर लें, आप इदा चल जाने, अज दा विश्वासी है, समझने। तू लिखा पर फिर भी परमेश्वर का प्रेम इंसान नालों खत्म नहीं होया, समझने, परमेश्वर का प्रेम होने नालों खत्म नहीं होया। इसलिए उस पाप तो उन्हें छुटकारा देने दे लई इस दुनिया चो खुद मानस ते दे विच आया, और पूरी मनुख जाति दे लई, समझने हो, अपने जीवन का बलिदान दे के उन्होंने उस पाप तो वास छुड़ा के और अपना वचन दिता अगे वधन दे लिए और अगे चलन दे लिए। इसलिए अज दा अगर अज तुसीं विश्वास करदे हो तो मसीह विच तुसीं सब कुछ कर सकदे हो, बोलो की कर सकदे हो, तुसीं सब कुछ कर सकदे हो, तुसीं जो चाहुंदे हो वो होएगा। यीशु मसीह ने कहा ना, अगर मेरा वचन तुहाडे विच ते तुसीं मेरे विच बने रहो तो जो चाहोगे वो होएगा, बोलो की होएगा, वो होएगा, तुसीं जो चाहुंदे हो होएगा, पर तदों ही होएगा जो तुम कि मर्जी नु पूरा करो। इसलिए इसराइलिया ने उदी मर्जी नु पूरा नहीं किया, लिखिया हट किया और उदी एक सुनना चाया, सुनना नहीं चाया, पर बारह च लिखिया वरन उन्होंने अपने हृदय को इसलिए पत्थर सा बना लिया कि वे उस व्यवस्था और उन वचनों को ना जान सके जिन्हें सेनाओं के यहोवा ने अपने आत्मा के द्वारा पूर्व काल के भिक्षकताओं से कहला भेजा था। इस कारण सेनाओं के यहोवा की ओर से उन पर बड़ा क्रोध भड़का। सेनाओं के यहोवा का यही वचन है कि जैसे मेरे पुकारने पर उन्होंने नहीं सुनी, वैसे ही उनके पुकारने पर मैं भी उनकी नहीं सुनूंगा। कि नहीं करांगा, समझने, पूर्व काल दे भिक्षकता जिमें यीशु मसीह दे आने तो पहलां तो भी जड़े नबी सी जिन्होंने किदे वचना और किदे बारे दसिया तो लिखिया उन्होंने उन्होंने भी सुनी नहीं। बोलो उन्होंने लोगों ने उन्हें सुनी सुनी नहीं, समझने। तो की होया अगर उन्होंने नहीं सुनी तो परमेश्वर ने क्या जिमें मेरी पुकार ने पर उन्होंने मेरी नहीं सुनी, तो जो वो पुकारनगे तो मैं भी उन्होंने सुनागा नहीं। अज लोग जो विनती प्रार्थनावां करते ने परमेश्वर अगे कि हे परमेश्वर तेरे वचन च लिखिया है मैं तेरे कोड़े खान तो चंगी हो गई चंगा हो गया, पर होंगे क्यों नहीं,
क्योंकि उन्होंने अंदर किदा स्वभाव नहीं है, किदा मन नहीं है, बोल दी ना। उन्होंने इस गल का पता है कि वचन दसदा है कि असी यीशु मसीह के घोड़े खान तो की हो चुके हैं, चंगी हैं, हो चुकी हैं, पर हुंदे क्यों नहीं? क्योंकि मसीह के स्वभाव च उहदे मन विच नहीं आए। वैसा उन्होंने अपने आप नूं नहीं, अपने मन नूं फिराया नहीं है संसार की उस सड़ाहट तो, उस पाप तो जो पैदा होंदी है साडे जीवन च। जिवें परमेश्वर ने कहा मनुष्य खान पीन दे नाल अशुद्ध नहीं, जो कुछ उहदे अंदर बनता और मूँह ते आंदा आ उहदे नाल प्रिष्ट हुंदा है। कादे नाल प्रिष्ट हुंदा आ? वो खाण पीन दे नाल नहीं, जो कुछ उहदे अंदर पैदा हुंदा और मूँह ते आंदा आ उहदे नाल की हुंदा है? प्रिष्ट हुंदा है। समझ रहे हो? तो परमेश्वर ने कहा उन्होंने मेरे पुकारने पर मैं उन्होंने दस्या, पर उन्होंने मेरी नहीं सुनी। पर जो वह मैनू पुकारनगे तो मैं भी उन्होंने सुनागा, नहीं सुनागा फिर वह कि भी कह समझ। पर जो परमेश्वर के स्वभाव विचों मन में आ जा और मन में फिरा लैन, बोलो की कर लैन, मन में फिरा। जो मन में फिराएगा जिवें दाऊद ने अपने मन में फिराया, दाऊद आखदा कि दीन जन ने पुकारा और यहोवा ने सुन ली, दीन जन ने पुकारा और यहोवा ने सुन ली। और उसकी कैसे ये वचने कैसे पढ़ेंगे हम थोड़ा जाइए भी, 34 भजन संहिता जबूर उसकी 6 में लिखा, इस दीन जन ने पुकारा तब यहोवा ने सुन लिया और उसके सब कष्टों से छुड़ा लिया। दीन जन ने पुकारा और क्या कर लिया परमेश्वर ने? उसको छुड़ा लिया। जिवें कुनानी स्त्री जदों प्रभु दे कोल आई तो उन्हें कठोर शब्द बोले, किवें बोले उन्हू? कठोर शब्द बोले, बोले कि नहीं बोले? पर उन्हें इन्ने कठोर शब्द सुन के भी, समझिया कठोर शब्दों को सुन के भी यीशु मसीह ने चंगी गल नहीं है कि बच्चों की रोटी लैके कुत्तियां नू पाई जाए। तो उन्हें कहा जितों उस मेज तो वो अपना ढिड पेट भरते ने कतूरे की है, वो अपने कुत्तियां तो ने अपने आप को की बनाया कतूरे, मतलब और भी दीन किया। और उसकी दीनता ने उन्हें की करता? फ्री करता। अज परमेश्वर तुहानू भी फ्री करना चाहता, आजाद करना चाहता है। बोलो की करना चाहता है? आजाद करना चाहता। पर तुहानू उहदी आजादी विच आना पएगा, उहदे स्वभाव च उहदे मन विच आना पएगा। आजादी तो मिली है, बोलो हर एक विश्वास करने वाले नू मसीह विच की है आजादी मिली है, समझ। पर जब तक उहदे विच दीन नहीं बनेगा, अपने स्वभाव नू उस तरह नहीं बनाएगा, समझ। तो दाऊद कहना इस दीन जन ने पुकारा तब यहोवा ने सुन लिया और उसके उसको उसके सब कष्टों से छुड़ा लिया। यहोवा के डरवाओं को चारों और उसका दूत शामनी किए हुए हैं, उनको बचाता है। इसलिए परख कर देखो, करके देखो यहोवा भला है। किवें? क्या उन्हें यहोवा के दरवाओं को चारों और उसका दूत शामनी किए हुए उसको बचाता है। परमेश्वर ने की किया से कि उहदी हड्डी भी नहीं टूटेगी। मैं उहदी हड्डी हड्डी का भी किया रखवाला है। पर परख के देखो यहोवा कैसा भला है, क्या ही धन्य में पुरुष जो उसकी शरण लेता है, समझ रहे हो? जब तक असी करके नहीं देखांगे सानू नहीं पता लगेगा, जब तक असी करके नहीं देखांगे सानू पता नहीं लगेगा, जब तक असी करांगे नहीं वैसा मन बनावांगे नहीं तो किस तरह पावांगे, समझो। करके देखो उहदे स्वभाव च उहदे उस मन में आके देखो, उस तरह बनके तो देखो, देखो करता कि नहीं करता। बोलो जिवें लालच एक मूर्ति पूसा है,
बोलो लालच किया एक मूर्ति पूजा मूर्ति, और मूर्ति पूजा की है पाप है। लालच किया एक मूर्ति पूजा, और मूर्ति पूजा पाप है। तो जो व्यक्ति के अंदर किसी चीज का लालच है वो खुदा नु पालेगा, समझे पालेगा। जब यीशु मसीह के बारह चेलियां दे विचों एक यहूदा एक स्तोती नाम दा एक चेला जिसे को लिखिया दान दी थैली रिंदी सी और वो चुरांदा सी उच्चो, और यीशु मसीह जानते सी इस गल नू, पर यीशु मसीह प्रेम करदा सी उन्हों, समझे। पर उदी उस लालच ने उन्हों की करती मौत देती मां, और यीशु मसीह दे नाल रह के भी उन्हों पहचान नहीं पाया। यहूदा एक स्वती यीशु मसीह दे नाल रह के भी उदे सुभाव नू उदे मन नू वो जान नहीं पाया, उन्हों पहचान नहीं पाया, समझे। उदे नाल रह के भी उन्हों पहचानते उन्हों जान नहीं पाया, और उस लालच ने उन्हों की करता मौत दे काट उतारता, समझे। तो आज भी परमेश्वर किवें लिखिया कि रहा हूं इतों तक आज्ञाकारी रहा कि उन्हें मृत्यु मौत नू भी सह लिया। किनू सह लिया? इसलिए परमेश्वर ने अति महान किया, समझ लो, क्योंकि उन्हें कुछ भी ऐसा गलत कदम नहीं उठाया, कुछ भी ऐसा गलत नहीं किया। जो जो परमेश्वर ने उन्हें क्या करने लिए उन्हें वही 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 कुछ किया, समझ लो। जो जो पिता ने उन्हें करने लिए बोलिया उन्हें वही कुछ किया, समझ लो। कुछ भी अपनी मर्जी तो नहीं कुछ किया, कुछ भी अपने मन च नहीं कुछ चाहिया कि इदा करांगी मैं इदा चलांगा इदा करांगा। जो जो खुदा ने जो उदे पिता ने जो बोलिया उन्हें वही किया, समझ लिया। और मौत नू भी सहा, यीशु मसीह ने मौत नू सह लिया किदियां गल्लां नू पूरा करन दे लई। असीं अज चंद गल्लां अपने जीवन च नहीं सह सकते, समझ रहे हो, कि नहीं कर सकते। चंद गल्लां अपने जीवन च असीं सह नहीं सकते, समझ रहे हो। अगर सानू कोई कुछ बोल दे, हो सकता ये जेडे बच्चे ने ये सेवा लई खड़े ने, अगर किसी नू तानू विचों बोल दो कि थोड़ा पिछे हो जाओ थोड़ा अगो हो जाओ इधर बैठ जाओ, तो तुम इन्हां दे नाल ही गुस्से हो जाओगे, नाराज हो जाओगे, क्योंकि सुभाव विच ये पाप दा सुभाव है। हाँ जी जी कोई गल नहीं है जी, जो तुम कहते हो तो, क्योंकि नम्र सुभाव की है तो ये है। अगर ये तुहानू बोलन इत्थों इत्थे हो जाओ जी उठ के थोड़ा जिहा अगे आ जाओ पिछे आ जाओ, तो तुम की कहना इसराइलियों वर्गों अटक लो नहीं तुम इत्थे बैठना, समझते हो, वो भी बेचारे की करनगे। फिर परमेश्वर ने एक ड्यूटी दिती है, बोलो की दिती है इन्हों, एक ड्यूटी दिती, ड्यूटी समझो। तो तुम इन्हों की नहीं सुनोगे क्योंकि परमेश्वर वालों ठहराए गए ने, समझते हो, तो तुम इतों ही नहीं सिद्ध हो पाओगे कि हाँ वो अगर उन्होंने कहा है कि तुम इतों इतने बैठ जाओ इतने उठ जाओ, क्योंकि अजे तक साढ़े अंदर कि सुभाव नहीं आया, क्योंकि गुस्सा आता की आता है, गुस्सा आता नहीं नहीं मैं इतने बैठ, समझ लिया। क्योंकि जब तक ये चीजा साढ़े जीवन चो खत्म नहीं होनगियां, असि अपने आप को इन्होंने चीजों चो बाहर नहीं आवांगे, तद तक असं उस खुदा नू पा भी नहीं सकते। इसलिए महान होके भी उन्हें अपना डेरा कित्थे लगाया, अपना जन्म स्थान किनू बनाया, खुरली नू एक चरनी नू, समझने। इस करके जरूरी है लिखिया जिहो जिहा सुभाव यीशु मसीह दा तिवें दा तुहाडा भी होवे। सब कुछ दा मालिक होके वह की बनिया? शून्य जीरो बनिया, की बनिया? अ जो कोई परमेश्वर के राज्य विच अपने आप नू नीवा करेगा, लिखिया उच्चा किता जाए, जो अपने आप नू नीवा करेगा वो की करेगा? उच्चा किता जाए, समझने। क्योंकि जो नीवे फल किन्ना नू लगदा, फल किन्ना नू लगदा? जो नीवे नहीं उच्चिया नू नहीं।
जो परमेश्वर के राज्य में अपने आप को नीवा करेगा ऊंचे किए जाएंगे। आमीन। अगर तुम चाहते हो कि परमेश्वर मेरे जीवन च भी अपनी उस भलाई नू की करे, प्रकट करे, अपने उस प्रेम नू प्रकट करे, तो जड़ा अपना पुराना मनुष्यत्व है लिखिया क्रूस के नाल जो यीशु मसीह मरे होते तो भी मर गया है। इसलिए अपनी पुरानी इंसानियत नू लिखिया करनिया समेत की करो, ला सुटो और नई नू पहन लो, नई नू पहन लो और नई नया स्वरूप अपने सृजनहार के स्वरूप के विच की आऊं नया बनता जाता है। और नया कदों बनेगा, नया कदों बनेगा जदों उदियां गल्लां साडे उदे वचन उदे साडे मन विच जगे पाणगे और असीं अपने आप नूं किदे वचन अनुसार चलावांगे। असीं जाणदे हां यीशु मसीह ने आके किवें दा प्रेम कीता और लिखिया इत्थों तक वफादार रहा परमेश्वर नाल उन्हें मौत नूं बीसिया। समझने अज दा विश्वासी किवें दा है, समझने जे नहीं होया कम ते चलो जी असी उत्थे चले जाने आ कर लेने, समझने। तो इसलिए बड़ा जरूरी है, बोलो की है, हर एक विश्वास करने वाले दे लिए बड़ा जरूरी है, बहुत जरूरी है कि सारे दे सारे किदे सुभाव च किदियां गल्लां विच आ जाण, किदे मन विच आ जाण कि गाहां तो अगां तो तुसी पाप दे गुलाम दे दास ना बनो ताकि पाप की प्रभुता तुहाडे उत्ते ना होवे। मैं कहना अगर जो इंसान अपने आप नूं उस तरह वचन दे मुताबिक बना लेगा उन्हें प्रार्थना चंगाई लैण दी भी जरूरत नहीं, प्रार्थना वह वैसे ही चंगा हो जाएगा। वह अज मन फिराओ क्योंकि यीशु मसीह ने की किया, मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज की है नेड़े है। अगर उन्हें सुन के अज तो मन फिरा लिया तो प्रभु दे जीवन च आ गया, लिखिया ना वो तेरे द्वार ते खड़ा है और वो खड़का रहा है, खोल मैं अंदर आना चाहना, मैं की आना चाहना तेरे अंदर आना चाहना, तो खड़का रहा है खोल। पर असी अपना द्वार अपना मन का दरवाजा खोल देने, समझे वो तू अंदर आना चाहता तुहाडे जीवन च पर तुम उन्हें जगह नहीं देंगे, कि नहीं देंगे उन्हें जगह नहीं देंगे। इसलिए परमेश्वर पक्षपात किसी का नहीं करता, वो सारे नाल इक्वल बराबर प्रेम करता है, समझ लिया। पर जे सारे ते सारे उहदे सारे हुक्मां च उहदे नियमां च उहदियां गल्लां च उहदे सुभाव च उहदी उस दीनता च आ जाणगे तो सारियां दे जीवन च वो कम करेगा। आमीन। मैं बोलिया सब दे जीवन च वो करेगा, एक भी इंसान लाचार नहीं रहेगा, एक भी इंसान परेशान नहीं रहेगा, एक भी बंदे दे जीवन च कोई समस्या जां बीमारी नहीं रहेगी, समझ लिया। पर जदों किदे सुभाव च किदियां गल्लां च आ जाएगा, बिल्कुल किदे सुभाव च किदियां गल्लां च आएगा, समझ लिया। इसी लिखिया उन्होंने सुनना नहीं चाहिया, हठ किया इजराइलिया ने, की किया परमेश्वर ने उन्होंने अपना वचन दिता कि वह अपने सुभाव दे विच बदल जाण, पर लिखिया उन्होंने सुनना नहीं चाहिया और हठ किया। फिर परमेश्वर ने कहा मेरे पुकारने पर उन्होंने मेरी नहीं सुनी, तो जो वो मैनू पुकारनगे तो मैं भी नहीं सुनागा। फिर कभी कभी कई लोग जो बड़ी प्रार्थना करते हैं हाँ परमेश्वर फिर सुनते नहीं, समझ, पर जो उस स्वभाव में उस मन च आ जाएंगे तो फिर हल्का जब भी एक शब्द भी बोलेंगे तो परमेश्वर तुरंत उन्होंने जीवन च की करेगा, अपने काम नू करेगा, की करेगा, हल्का जब भी अगर वो बोलेंगे तो परमेश्वर तुरंत करेगा। दाऊद ने की क्या इस दीन जन ने पुकारा और यहोवा ने की कर ली, तुरंत सुन ली और उसके सब कष्टों से उसको छुड़ा लिया। दीन जन ने पुकारा और यहोवा ने सुन ली, समझने, क्योंकि जब तक असी उदा नहीं बनेंगे तद तक असी उन्हें अपने जीवन च पा भी नहीं सकते, पर जो बन जावे उस तरह अपने आप में सामने दीन करांगे उसके स्वभाव में उसके मन च उसकी गल्लां च आ जाएंगे फिर असी जो चाहवे वह होएगा।
यहोशू साढ़े वर्ग है ना, यहोशू परमेश्वर के दास साढ़े वर्गे से पाप तो पैदा होया, पर कि विश्वास करता सी, कि चलता सी, कि सुभाव विच सी। एक दिन 40 लख लोगों ने जो परमेश्वर ने कहा कि मैं तुम्हें उपदेश देवांगा, तो उन्होंने जो भेत लैन गए लिखिया उस देश का, तो 9 फुटे बंदियां नू नकासियां नू वेख के, तो सारे इजरायलियों नू आके उन्होंने बंदियां ने रौला पाता कि असी उस देश नू वस विच नहीं कर सकते। तो यहोशू ने 40 लख लोगों नू कहा तुसी नहीं जाना, मैं अते मेरा परिवार निश्चय उस देश नू वस विच किया कर लवां, क्योंकि जानता सी, समझ रहे। अगर आप भी जानते हो कि जिस परमेश्वर ते मैं विश्वास कर दी हाँ जां करदा हाँ, तो यहोशू जानता सी, बोलो यहोशू जानता सी कि जिते मैं विश्वास करदा मेरा परमेश्वर कितना महान है और सर्वशक्तिमान है, समझ रहे। 40 लख लोगों ने ना करती और पर कल्ला ही कह रहा है मैं या ते मेरा परिवार उस देश नू वस विच कर लांगे, समझ रहे। अगर तुसी चाहते हो तो तुसी हर चीज के उत्ते जो वचन च लिखा सी मसीह विच हदों वध फतेह पाए हुए हैं, जयवंत से भी बढ़कर हैं। बोलो क्या है, जयवंत से भी हदों वध, हरेक चीज उत्ते असीं फतेह पाए हुए हैं, जित पाए हुए हैं। पर जित तो सानू क्यों नहीं मिल रही, क्योंकि असीं अपने सुभाव नू उहदियां गल्लां च नहीं बदल रहे। वचन तो लिखिया यीशु ना प्रेषदास पौलुस ने कहा तुसीं जयवंत से बढ़कर हो, तुसीं हदों वध फतेह पाए हुए हो मसीह विच। पर वो फतेह वो जित क्यों नहीं मिल रही, क्योंकि अपने आप नू दीन नहीं किया। दाऊद ने 66 लड़ाइया लड़िया, एक भी नहीं हारिया। तुसी एक काम के मसले लिए की हो अड़े हो परेशान हो, इसलिए अपने आप नू दीन करो तो तुहानू कौन उच्चा करेगा। बोले कौन उच्चा करेगा, परमेश्वर उच्चा करेगा और सब नू करना चाहता है। बोले सब नू करना चाहता, इसलिए आज तो किदी इच्छा ते किदे सुभाव विच जियो। किवें लिखिया, सब ते सब इक्को मन, इक्को ही प्रेम और इक्को चित रखो। यीशु मसीह ने पक्षपात वाला प्रेम नहीं किया। अगर तुसीं पक्षपात दा प्रेम करदे हो, जिवें यीशु मसीह ने कहा ना, जिहड़े लोग तुहानूं प्रेम करदे तुसीं उहनां नूं करदे, ते पापी लोग भी करदे आ, ते मैं धर्मी फिर कित्थों आ। मेरा विश्वास करना मसीह दे उत्ते की आ, व्यर्थ है। उन्हें कहा जिहड़े तुहानूं प्रेम करदे आ उह तो तुसीं उहनां नूं करदे हो, यह तो पापी लोग भी करते हैं। कौन करते हैं, मेरी गल समझ आ रही सारे नूं? यीशु मसीह ने कहा तुसी उन्हां नूं प्रेम करते जेडे तुहानूं प्रेम करते ने, तुसी उन्हां नूं करते जेडे तुहानूं करते हैं, पर तुसी किन्हां नूं करो। उन्हें कहा यह तो पापी लोग भी करते ने। कौन करते ने, पापी लोग भी करते, पर तुसी ओह करके विखाओ, समझने। मन साडा कदी नहीं तैयार होएगा, इसलिए लिखिया सब चीजां नालों मन की है सबसे अधिक धोखा देने वाला। सब नालों धोखे धोखा देने वाली चीज केड़ी है साडे अंदर, मन है। संसार च कहिंदे ना मन जीते जग जीते, जिन्हें इस मन ते काबू पाया और तुसीं कहा कि नहीं तेनू यह करना ही पैना, तेनू यह काम करना ही पैना, तेनू उहदे नाल प्रेम, तेनू इस तरह करना ही पैना। जो तुम करोगे, मैं सच्ची कहना है, जो तुम इस तरह मन बना के करोगे, मैं कहना शैतान दे थप्पड़ लगेगा, तमाचा लगेगा, वो डिग जाएगा। मैं थोड़े दिन पहला मैंने कोई दस रहा सी, एक कहिंदे इस तरह किसी ने कह लो एक किस तरह से उस शब्द नूं कहांगे, जां कोई स्टोरी को कहानी किसी ने इस तरह परमेश्वर के वचन के मुताबिक बना के पाई। कोई बंदा सी प्रभु ते विश्वास करदे, और फैमिली च 3 ब्रदर सी, तो शैतान ने कहा जिन्हां दे घर मैं लड़ाई पाना, कि पाना है तो लड़ाई पाउण दे लई उन्हें सब्जी विच बहुत सारा नमक पवाता। की पवाता, पहला जिहड़ा वड्डा लड़का सी उह आया, तो उन्हें खादा और उन्हें देखा कि इच बहुत नमक है, पर वो समझ गया शैतान की जुक्ति नू के
कुछ होने वाला है, इसलिए चुप करके वो उस तरह ही खा के चला गया। दूजा आया, उन्हें भी खा लिया, उन्हें भी उस तरह ही खाना खा लिया, उन्हें समझा जी उन्हें खा लिया तो मैं भी है। तीजा आया और इस तरह ही वाला समझ। उस तो बाद तिन्ना ने खा लिया और वड्डे दे कोल शैतान आया जड़ा सब तो पहला ही बोलिया मैं तो अज तुहाडे घर विच कलेश करना चाहुंदा सी। की करना चाहुंदा सी मैं? तो कहिंदा मैं समझ गया सी। की सी मैं? तेरी मैं समझे क्यों परमेश्वर ने अपने वचन च कहा शैतान दियां जुक्तियां तो अनजान ना रहो। की ना रहो दियां जुक्तियां तो? अनजान ना रहो। और परमेश्वर दे सारे शस्त्र वस्त्र की कर लो, तार लो, किदा सामना करो, क्योंकि साड़ी लड़ाई किदे नाल नहीं है, किदे नाल है? तुहाडे गवांडी नाल। साड़ी लड़ाई किदे नाल है? पिछे दास पौलुस ने कहा इंसान नाल नहीं है, शैतान नाल है। और शैतान नाल लड़न दे लई तुहानू किदा वचन चाहीदा, किदा मन चाहीदा, किदा सुभाव चाहीदा है, समझ नहीं है? क्योंकि लड़ाई असी तद ही लड़ सकते उहदे नाल जे उहदा वचन ते उहदा सुभाव साडे अंदर है। इसलिए कहिंदा तुहाडी लड़ाई इंसान नाल नहीं है, शैतान नाल है, इसलिए इहदियां जुक्तियां तों अनजान ना रहो। तो बाद विच शैतान ने उहनूं कहा हुण मैं चाहुंदा सी तुहाडे घर विच कलेश पाणा, पर हुण की आ मैं किसी होर घर विच जाणा आ, क्योंकि इत्थे मेरी जुक्ति चली। इसलिए तुसी भी अपने जीवन में किसी जुक्ति नूं चलन नहीं देना, समझ लो। अगर तुसी समझदार हो, बुद्धिमान हो, तो तुसी इस गल नूं फड़ लोगे, बोलो की करोगे, और अगां तों इस चीज चौकस रहोगे, चौकस रहोगे कि कुछ भी अगर साड़ी फैमिली च हुंदा आ, कुछ भी इदां दा आ, समझ। मेरे सामने कुछ कई गल्लां जिवें परमेश्वर दास पौलुस जी कहिंदे ने कि जो मसीह की पहचान के विरुद्ध गल्लां उठदियां ने मैं खंडन करदा, मैं बन नहीं दिंदा। बोलो की करदा मैं उन्हां गल्लां दा? खंडन करदा, खंडन। मैं हर एक भावना नूं कैद करदा हां, और मसीह दा की बनाउंदा हां? आज्ञाकारी, जिवें लिखिया ना, क्योंकि जिहड़ा अपने आप नूं आज्ञाकारी बनाएगा, जिवें यीशु मसीह अति महान कीता गया, वह भी इंसान कीता जाएगा इस दुनिया च। आमेन। बोलो भी इंसान की किता जाएगा इस दुनिया च, उच्चा किता जाएगा, समझ रहे हो? क्योंकि करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक नहीं करोगे तो ये टाइम वेस्ट कर रहे हो अपना। मैं अपनी गवाही देंदा सी, मैं 99 बंदियां नाल प्रेम करता सी, मैं किन्नी वारी अपनी गवाही, क्योंकि पूरी बाइबल दे अंदर परमेश्वर ने सब तो उत्तम मार्ग किन्नू दसिया, सब तो उत्तम मार्ग की दसिया की हो गया, किथे चले गए हो, किथे चले गए हो? ज्यादा मन लगा लिया मेरिया गल्लां ते, धन्यवाद। आमीन। परमेश्वर तुहानू बहुत आशीष देवे, मैं कहा तुहानू बड़ी आशीष देवे परमेश्वर। मैं वेख रहा सब दा मन मेरे उत्ते लगा है, मेरिया गल्लां ते परमेश्वर दियां जो मैं दस रहा। और नीचे अगर तुसीं इन्हां नूं अपने जीवन च वसाओगे, बड़ी जल्दी नाल तुसीं वड्डियां टेस्टमनियां अपनियां गवाहियां ते अपनियां वड्डियां आशीषां ते बरकतां दे नाल इत्थे गवाही नाल खड़े होगे। आमेन। मैं सच्ची कह रहा, जिहड़ी चीज़ तुहाडे इन्नी प्रार्थना करन दे बावजूद भी, इन्नी बाइबल नूं पढ़न दे नाल भी नहीं, अज अपना सुभाव अपना मन बदल दे नाल तुसीं आओगे आशीष नाल। मैं क्या अज तमाचा वजेगा, उहदे थप्पड़ लगेगा जो तुसीं अपने आप नूं कहोगे मैं करना ही, चल मैं चीज करनी है, मैं 99 ना करता, एक ना नहीं करता। मैं बड़ी कोशिश की, मैं एक साल डेढ़ दो साल लगाते इस गल नूं, क्योंकि मैं प्रभु की सेवा करना चाहता सी, उच्च मैं अगे जाना चाहता सी, क्योंकि अगले लैवल ते जान दे लई तुहानू कुछ करना पएगा। अगर प्रभु की ग्रेस नूं चाहुंदे हो, बोलो की चाहुंदे हो? प्रभु की ग्रेस नूं चाहुंदे हो अपने जीवन च, अगले लैवल ते जाना चाहुंदे हो, जो चाहते हो तो ठीक है, पर सालों साल मड़ो मनना पएगा उस सड़ाहट च उत्थे ही। अगर अगली ग्रेस ते मैं चाहता सी, मैं प्रभु चो बदना चाहना, मुझे सेवा च अगे आना चाहना, मैं जानता ही कि प्रभु ने क्या 99 व्यर्थ हो जाएगी,
मैं 2 साल तक इस गल विच लगा रहा उस चीज़ नूं पूरा करन दे लई। किन्ने साल तक? 2 साल तक मैं बड़ी कोशिश की और बहुत वरी चाहिया मैं अपने मन नूं कि मैं उस चीज़ नूं कर पावां अपने जीवन तो, पर 2 साल बाद मेरे परमेश्वर ने मैनूं आंसर दिता, जवाब दिता। की दिता? क्योंकि परमेश्वर दिंदा है, इदां नहीं है कि नहीं। 2 साल बाद परमेश्वर ने मैनूं इन्ना दीन करता, इन्ना दीन करता, जिस इंसान नाल मेरी खार सी मेरे नालों ज़्यादा उन्हों भी दीन करता। और अज प्रेम घटया नहीं है, वध रहा। बोलो की है? प्रेम घट नहीं रहा, वध रहा। क्योंकि असीं किहदी इच्छा लई पूरा करना? क्योंकि लिखिया पाप वालों तुसीं मर गए और मसीह विच जीवित आ। मरे हुए व्यक्ति नूं गुस्सा आएगा? पहलां दसो, मरे हुए व्यक्ति नूं कुछ बुरा कहिए, गलत कहिए, गालां कढ़िए, गुस्सा करेगा? इसलिए लिखिया तुसीं पाप वालों, अगर तुसीं मसीह ते विश्वास करदे हो, पाप वालों तुसीं मर गए हो। लिखिया पाप वालों तुसीं मर गए हो और मसीह विचों की हो, जीवत हो, अपने आप नूं जीवत समझदे हो। बोलो की करदे हो? अगर जीवत समझदे हो, नहीं समझे मेरी गल नूं? अगर अपने आप नूं जीवत समझदे हो तो इन्हां पाप दीआं गल्लां नूं अपने अंदर खत्म कर दो अज तों। अगर अपनी ग्रेस नूं चाहुंदे हो ते अगले लैवल ते जाना चाहुंदे हो, मेरे वांग कुछ खास करना चाहुंदे हो, परमेश्वर लई जीना चाहुंदे हो, क्योंकि मेरे अंदर चाहत सी मैं अगे आना चाहुंदा। मैं जानदा मैं एक गल भी मेरे जीवन च, मैं एक गल कह रहा सिर्फ, क्योंकि मैं हर नियम च परमेश्वर नाल खरा सी, पाए चाहे दान दशमांश क्यों नहीं है। क्योंकि पैसा एक ऐसी चीज़ है, इंसान के जीवन सब तो वड्डी प्रॉब्लम अज पैसा है। सुभाव के नाल नाल पैसा भी उन्होंने लिए बहुत वड्डी प्रॉब्लम बन चुका अज दे विषय विच, क्योंकि पैसा भी उन्होंने लिए स्वामी है। बोलो कि बन चुका है, पैसा भी स्वामी बन चुका है। समझ रहे मेरी गल? क्योंकि पैसा भी अज इंसान का स्वामी बन चुका हो, क्योंकि उसते घट मन लाते और उसते ज्यादा लगाते। मैं उद तो भी अपने मन में फिराया और उतो भी की किया, अपने मन में दूर किया। मैं उस भी बाहर आया किनू पाने के लिए, मैं उद तो भी मन अपना हटाया और कि मन लाया परमेश्वर से लाया, क्योंकि मैं कुछ परमेश्वर दलाइया तो उसके प्रेम को वेखना चाहता सी। अगर शायद मैं वो प्रेम ना किया हों, मैं जानता अज जो मेरे को जीवन है मेरे को होना नहीं सी। बोलो तु मनोगे? अज मैनू 8वां साल जा रहा और 8 साल के सिर्फ मेरे स्वभाव से मेरी दीनता च समझ 8 साल मैं अज तक मेडिसन यूज नहीं की। आमेन। 8 साल मैं मेडिसन यूज नहीं की, इस्तेमाल नहीं की, और मेरे पिता ने, मेरे खुदा ने हालात आए ने मेरे जीवन च कुछ, पर बहुती देर बने नहीं रहे, क्योंकि मैं किदे सामने दीन बनया और किदे सुभाव च चेंज होया, क्योंकि मैं किसी भी चीज ते मन नहीं लगाया, सिर्फ किदे ते मन लगाया। समझ? इसलिए अज तू अपने जीवन चो अज तू अपने जीवन चो मैं वचन पढ़ाना है। अगर मैं इदा बोलांगा तो तुम शायद बोलोगे कि मैं अपने कोलों बोल रहा। समझने? क्योंकि अज तो जड़ी पहलियां दुनिया से उन्होंने कोल वचन नहीं सी, अज इस लिए परमेश्वर ने अपना वचन दिता, क्योंकि अज दे लोग अगर मैं इदा ही गल्लां करांगा तो हो सकदा तुम बोलो ये तो अपने कोलों बोल रहे हैं। आओ असीं एफिसियों की पत्री च एक वचन देखांगे। चार 17 इतने लिखिया, इसलिए मैं ये कहता हूं और प्रभु में आगाह करता हूं कि जैसे अन्य जाति लोग अपने मन के नर्थ रीति पर चलते हैं, तुम अब से फिर ऐसे ना चलो।
सुनो सुनो ध्यान से, इसलिए मैं ये कहता हूं और प्रभु में आगाह करता हूं कि जैसे अन्य जाति लोग अपने मन की अनर्थ रीति पर चलते हैं, तुम अब से फिर ऐसे ना चलो। परमेश्वर ने कहा जो नहीं जानते, अन्य जाति जो नहीं जानते, जो वो कर देने तुसी ना करो। बोलो जो वो कर देने तुसी ना करो, क्योंकि उनकी बुद्धि अंधेरी हो गई है और उस अज्ञानता के कारण जो उनमें और उनके मन की कठोरता के कारण में परमेश्वर के जीवन से अलग किए हुए। कठोरता के कारण किया हूं, परमेश्वर के जीवन से अलग किए हुए हैं और वे सुन होकर लुचपन में लग गए कि सब प्रकार के गंदे काम लालसा से किया करें। पर तुमने मसीह की ऐसी शिक्षा नहीं पाई, वर तुमने सचमुच उसी की सुनी और जैसा यीशु में सत्य है और उसमें सिखाए भी गए, तुम पिछले चाल चलन के पुराने मनुष्य को जो बरमाने वाली अभिलाषों के अनुसार भ्रष्ट होता जाता उतार डालो और अपने मन में मन के आत्मिक स्वभाव में नए बनते जाओ और नए मनुष्य को पहन लो जो परमेश्वर के अनुरूप सत्य की धार्मिकता और पवित्रता में सिरजा गया है। क्या गया है? क्योंकि पुराना मनुष्य समझने जो कितों पैदा होया पाप तो, और दूसरा मनुष्य जो मसीह तो है और वो असी हैं जेड़े सारे अज असी बैठे हैं। बोलो कि जेड़े असी हैं सारे इतने बैठे हैं, इसलिए सारे बैठे परमेश्वर इक्वल बराबर प्रेम करता, वो पक्षपात नहीं करता। बोलो कि नहीं करता, पक्षपात नहीं करता। इसलिए अगर तुम अज अपने मन में फिर आते हो अपने जीवन च, तुहाडे जीवन च कुछ भी है तो अज तो खत्म कर दे हो, तो अज तो परमेश्वर तुहाडे जीवन च अपनी इच्छा नूं पूरा कर चुका है। अज तो तुम सारे उस अंधकार तो, उस बोझ तो, अपनी हर बीमारी तो, हर प्रॉब्लम तो आजाद हो, फ्री हो, क्योंकि तुम कि स्वभाव में आ जाओ परमेश्वर के स्वभाव च। आमीन। आपने बहुत आशीष दे, बहुत बरकत दे, समझ रहे हो? असीं इस वचन दे लई अपनी अखां नूं बंद करांगे और मंगांगे, कुछ मिनटां दे लई मंगांगे कि परमेश्वर मंगो मंगो कि परमेश्वर अज दा वचन जो मेरे स्वभाव दे लई सी, मेरे जीवन नूं बदल लई सी, मेरे परमेश्वर मैं उस विच आ पावां, तेरे लिए जी पावां, मेरे खुदा जो तेरा वचन दसदा मैं उन्हें पूरा कर पावां, जो जो तेरिया आज्ञावां ने परमेश्वर उन्हें मैं पूरा कर पावां। हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मेरे जिंदा खुदा, मेरे जिंदा पिता, तू मैनू उस पाप तो जिंदा किया जिदे विच मैं मरिया होया सी, तू मैनू एक नया जन्म दिता है मेरे परमेश्वर, मैं उस नई मनुष्य दे स्वरूप दे विच नया बनता जावां, तेरे उस स्वभाव चो तेरिया गल्लां विच जो तू मैनू करन दे लई मेरे परमेश्वर मैनू दित्तियां ने। हे मेरे जिंदा खुदा, हे मेरे जिंदा परमेश्वर, सचमुच तेरा वचन ही मेरे जीवन नू बदलदा है, इसलिए मेरे परमेश्वर तुसे स्वर्ग छड्ड के इस पृथ्वी उत्ते आए और अपने जीवन तो तुसी इस दुनिया च परमेश्वर तुसी आप एक मानस दे तार के इस दुनिया दे अंदर तुसी अपने स्वभाव नू प्रकट किया और तुसी इन्ने दीन हुए कि तुसी एक आम मनुष्य शून्य अपने आप नू जीरो किया साडे लई, ताकि परमेश्वर तू सानू उच्चा करना चाहुंदा सी, सानू उस पाप दे अंधकार तो छुड़ा के अपने राज्य दा अधिकारी बनाना चाहुंदा सी। इसलिए मेरे परमेश्वर अगर अज भी ये गल्लां साडे विच नहीं आ, तो असीं जाणदे आ कि असीं तेरे नहीं आ, अगर ये गल्लां साडे विच सदा स्वरदा वाधियां जाणगियां ते मेरे परमेश्वर
निश्चय उस जीवन नू असी प्राप्त करांगे, उस चंगियाई नू, शिपा नू, उस बरकत नू जो तू स्वर्ग तो इस पृथ्वी उत्ते लेके आया। मेरे परमेश्वर तू हर मनुष्य नू देना चाहुंदा है। थैंक यू जीसस, धन्यवाद परमेश्वर। मैं विश्वास करता हूं परमेश्वर, जितनों ने आज तेरा वचन सुना उनके जीवनों में आज तेरा वचन 100 गुना फल पाए, और वो अपने स्वभाव में, अपने आत्मिक स्वभाव में, उस मन में वो बदल जाए परमेश्वर, और तेरे साथ जिए खुदा। वो दीन बने, नम्र बने, वो दीन बने, नम्र बने, क्योंकि परमेश्वर तेरा वचन हमें बताता हमारी लड़ाई किसी इंसान के साथ नहीं है, शैतान के साथ है। इसलिए खुदा जैसा तेरा मन था, तेरा विश्वास था, जैसे तू अपने लोगों को बचाने के लिए तू आज्ञाकारी की, जैसी आज्ञाकारी मेरे परमेश्वर तूने की, उस स्वभाव में रहकर हम भी कर पाए और उस जीवन को पाए जिसके लिए तू स्वर्ग से आया है। थैंक यू जीसस, धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद प्रभु। आप ऐसा कर चुके हो मेरे प्रभु, हर एक के लिए आज प्रभु अपना स्वर्ग खोल चुके हो। जितनों ने आज तेरा वचन सुनकर मन फिराया, मेरे परमेश्वर आज तेरा बड़ा मसा उनके जीवन में काम करे, आज वो इस साहस जगत से सेम ना जाए, वो फ्री हो जाए, फ्री हो जाए, फ्री हो जाए, आज वो पूरी रीति से आजाद हो जाए। थैंक यू जीसस, पवित्र आत्मा तेरा स्वागत करते। आप ऐसा कर चुके हो हर एक मनुष्य के लिए जो यहां पे बैठा मेरे को, मेरे परमेश्वर आप ऐसा कर चुके हो। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद मेरे परमेश्वर। तेरा एक एक ऊपर बड़ा मसा आए, शैतान आज शर्मिंदा हुए, इनके जीवन से हर प्रॉब्लम और हर पीड़ा इनको छोड़कर जाए, इनका से मन खुदा तेरी बातों पर लगे जे बदल जाए, जे बदल जाए परमेश्वर, ये सब के सब बदल जाए। धन्यवाद परमेश्वर, खुदा का अनुग्रह आपके ऊपर बढ़ रहा है। जो अपने अपने को मन को फिरा रहे हैं, अपने स्वभाव में परमेश्वर के स्वभाव में आकर जीने का फैसला ले रहे हैं, उनके ऊपर खुदा का अनुग्रह बढ़ रहा है। मैंने बोला परमेश्वर का अनुग्रह बढ़ रहा है उनके ऊपर खुदा का अनुग्रह बढ़ रहा है। वो फ्री हो रहे हैं, वो आजाद हो रहे हैं उनके जीवन से, वो चंगे हो रहे हैं। मैंने बोला वो चंगे हो रहे हैं, चंगे हो रहे हैं, वो चंगे हो रहे हैं, चंगे हो रहे हैं। खुदा का आत्मा आपको टच कर रहा है, शूर है, उसकी सामर्थ आपको टच कर रही है। मैंने बोला परमेश्वर की सामर्थ आपको टच कर रही है। अभी परमेश्वर आपको शूर है, अब फ्री हो रहे हो, आजाद हो रहे हो, चंगे हो रहे हो, आपके अंदर की बीमारियां जा रही है, शैतान आपको छोड़कर जा रहा। जो भी आपके अंदर आज से कड़वाहट है, जो भी आपके अंदर कड़वाहट है उसको बाहर निकालो। आज्ञा करो अपने जीवन से। के अंदर की कड़वाहट को दूर करो, कि यीशु हमारा मीठा पानी है, वो जीवन का जल है, आपको जीवन देने के लिए स्वर्ग से आया है। परमेश्वर का हाथ आपके ऊपर बढ़ रहा है। मैंने बोला परमेश्वर का हाथ आपके ऊपर बढ़ रहा है, उसका बड़ा सामर्थ्य आपके ऊपर आ रहा है।
बदन की दर्द, आपकी बैक पेन वाले जितने भी रोगी हैं, मैंने बोला जितने भी बैक पेन के रोगी हैं वो चंगे हो रहे हैं। घुटनों की दर्द जा रही है, घुटनों की दर्द जा रही है। मैंने बोला जितनों को भी बैक पेन का दर्द है वो छूट रहे हैं, अगर वो अपने स्वभाव को सुन रहे हैं वो अच्छे हो रहे हैं, चाहे उनको कैसी भी बीमारी क्यों नहीं है, वो कैसे भी हालात में क्यों नहीं है, चाहे वो कैंसर का रोगी क्यों नहीं, एड्स का रोगी क्यों नहीं है, बीपी के रोगी, आंखों के रोगी, कानों के रोगी, हार्ट के रोगी चंगे हो रहे हैं। मैंने बोला चंगे हो रहे हैं, वो चंगे हो रहे हैं, चंगे हो रहे हैं, खुदा का अनुग्रह उनके ऊपर बढ़ रहा है। अगर वो मन को फिरा रहे हैं आज से, अपने अंदर की वो चीज को निकाल रहे हैं, रिसंबो बोरा लाही रे रे साखा बाबा बाबा, खुदा का बड़ा मसा आपके ऊपर आ रहा है, लाहू रे रे साखा रा बा रा बा। थैंक यू जीसस, धन्यवाद। आपके अंदर की हर एक बीमारी आज से निकले और जाए, हर आलस और सुस्ती का आत्मा आज से आपको छोड़े और जाए, हर आलस और सुस्ती का आत्मा छोड़े और जाए। मैं फ्री करता हूं, मैं फ्री करता हूं, मैं हर हालात से, हर प्रॉब्लम से आपको फ्री करता हूं, मैं आजाद करता हूं यीशु के नाम से। मैं आज्ञा करता हूं कि आप चंगे हो जाओ, फ्री हो जाओ, छूट जाओ, अपनी हर कष्ट से, अपनी हर हालात से आप फ्री हो जाओ। ग्लोरी सखा बाबा, रिहू सखा रा बाबा बाबा बाबा, लिबोरी सखा रा बाबा बाबा बाबा, छूटो छूटो छूटो, फिर आवाज से अपने मन को और खुदा के साथ एक अच्छे आराधिक बनकर उसके साथ जीने वाला मन बनाओ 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 बनाओ, क्योंकि परमेश्वर किसी से दूर नहीं है, खुदा किसी से दूर नहीं है, परमेश्वर किसी से भी दूर नहीं है, वो आपके पास खड़ा है, आपको जीवन देना चाहता है, वो किसी से दूर नहीं है, वो आपके पास खड़ा है और सबको बचाना चाहता है, एक अच्छा जीवन देना चाहता है। थैंक यू जीसस, ऐसा कर चुके हो, धन्यवाद यीशु। आज जितने भी आए हैं मेरे प्रभु, सबके जीवन में अगर आप मन फिरा रहे हो, तो मैंने बोला परमेश्वर का आत्मा आपको छू रहा है, अब इसी समय आप फ्री हो जाओगे। जितने भी आपके बदन में दर्द है, चाहे टाइफाइड का रोगी क्यों नहीं है, चाहे कैसी भी उसकी प्रॉब्लम क्यों नहीं है, वो आज फ्री होकर जाएगा। मैंने बोला फ्री हो जाएगा वो, अभी उसका सारा दर्द, उसकी सारी बीमारी यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले ली है और वो फ्री है। मैंने बोला वो फ्री है, फ्री है, अब फ्री हो, अब फ्री हो। आमेन, आमेन। सुनो, ये जो हम ऐसे बोलते हैं ये कोई कहानी नहीं है, ऐसी कोई समझ, ये सत्य है, समझ रहे हो, क्योंकि परमेश्वर आपके पास खड़ा है। बोलो क्या है, किसी जन ने परमेश्वर को परखने के लिए कुछ ऐसा काम किया, परमेश्वर ने उसको बताया कि मैं तेरे साथ रहूंगा, तो उसने बोला मुझे क्या करना पड़ेगा, परमेश्वर ने उसको बोला कि ये ऐसे ऐसे करना पड़ेगा। उस इंसान को विश्वास नहीं था, समझते हो, उसने एक दिन जाकर समुन्द्र के किनारे परमेश्वर को परखने के लिए कि परमेश्वर मेरे साथ है, हम देख
मैं देखना चाहता हूँ, उसने ऐसे किया। तो वो समुंदर के किनारे जा रहा है, क्योंकि समुंदर के किनारे रेत होती है ना, तो रेत रेत में जब चल रहा वो, तो उसके पांव, उसके पैर हैं, उसके निशान पड़ रहे हैं। तो जब उसने देखा कि मेरे दो पैरों के निशान हैं, सेम मेरे जैसे दो निशान और भी हैं मेरे साथ, क्या है मेरे, तो तब उसको निश्चय हुआ कि सत, क्योंकि वो परखना चाहता था, क्या चाहता था, वो परमेश्वर को परखना चाहता था। तो जब वो चल रहा था तो जैसे दो पैर के निशान उसके थे, वैसे दो पैर साथ में और भी थे, तो वो बड़ा खुश था। और आगे थोड़ा आगे गया और आगे समुंदर में एक बहुत बड़ा तूफान आ गया, वो देखकर घबरा गया, डर गया, और जो साथ जो दो पैर के निशान थे वो गायब हो गए। तो उसने बोला, वाह परमेश्वर, जब मुसीबत सामने आई और तू छोड़कर भाग गया मुझे, समझे, तो परमेश्वर ने कहा, हे मूर्ख इंसान, जो तू पैर देख रहा वो तेरे नहीं वो मेरे हैं। क्या है जो पैर तुम देख रहे हो वो तेरे नहीं वो मेरे हैं, और तू कहां पे है, मेरी शरण में, मेरी गोद में है। अब हो, पर आपको प्रकट करना पड़ेगा। अब हो मैंने बोला, पर उसको प्रकट करना पड़ेगा अपने स्वभाव से, उस मन से जो यीशु मसीह ने करके दिखाया, समझते हो। वो किसी से दूर नहीं है, परमेश्वर आपको बहुत ब्लेस करना चाहता है, बहुत आगे ले जाके ले जाना चाहता है। पर अगले लेवल पर जाने के लिए, उसकी ग्रेस को पाने के लिए हमको भी कुछ करना पड़ेगा, समझते हैं। हम करें कुछ ना, हम करें कुछ ना, और चाहे ये हो जाए ये हो जाए तो कैसे होगा। इसलिए उसकी स्वभाव की बातों को अपने अंदर लेना पड़ेगा, क्योंकि वो किसी से दूर नहीं है। आसे परमेश्वर आपको ब्लेस करे, और आप सबके सब अच्छे हो। मैंने बोला सबके सब आप क्या हो, अच्छे हो। कितने लोग विश्वास करते हैं कि मेरे जीवन में ये हालात था, दर्द था, नहीं, विश्वास तो सब करते हैं। अभी अभी जो अभी अभी किसने बिलीव किया, कोई है जिसने अभी अभी बिलीव किया कि हाँ मैं किसी चीज से परेशान थी, मुझे ऐसे था, आप में कोई है ऐसा, कोई जिसको अभी अभी जिसने अपने मन को फिराया, हाँ कोई आई, हाँ आ जाओ कोई बात नहीं, आगे आ जाओ जल्दी। बोले बताओ, माइक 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 नहीं चल रहा, माइक तो माइक खोल खोल, और कोई टाइम दे दो माइक, टाइम क्यों खराब कर दे। हेलो, मैं जो तो पास्टर जी तो ट्राई डे मेरे करने, मैं अपने आप ही फील किया, मेरे उदो कलेजे तो मेरे अखी च बहुत दर्द हो रही, जो तुम्हें क्या तुम फ्री हो रहे जो अपने मन च फील करो, मैं फील किया तो मेरा अपने अखी की पीड़ तो कलेजे की पीड़ तो एकदम फ्री हो गई। परमेश्वर से मैं धन्यवाद करती हूँ, अज मैंने परमेश्वर ने रात 12 बजे दर्शन दिता, उन्हें आख्या भी एक गुणा नहीं, दो गुणा नहीं, तू तीन गुणा, तू चार गुणा तू परमेश्वर दे अगे जा रही हैं। तो मैं यो परमेश्वर के घर दवाई कर रही हूँ, भी जो मेरे पति परमेश्वर मेरे तंग बहुत करते हैं, इतने आने नहीं देंगे, मैं चोरी आनी हूँ, वो मैं वो परमेश्वर उन्होंने भी फ्री करे, तो उन्होंने भी उसे लैके आए। परमेश्वर का धन्यवाद कर दी, आमीन। ऐसा हो चुका है। देखो देखो एक चीज, ये एक खुदा की
सच्ची हजूरी है, समझते हो? क्योंकि जहां पे आने अगर कोई कोई आपसे भी कोई ऐसे आता है, तो अगर कोई उसकी फैमिली से विरोध करता है तो समझ लो, क्योंकि शैतान नहीं चाहता कि कोई बंदा कोई इंसान जीवन को पाए। किसको पाए? क्योंकि जहां पे विरोधता है वहां पे सत्य है, जहां पे विरोधता है वहां पे सत्य है। इसलिए शैतान नहीं चाहता कि किसी इंसान को जीवन मिले, इसलिए विरोध है। इसलिए यीशु मसीह ने पहले से कहा कि मेरे नाम के कारण लोग तुमसे बैर करेंगे और वैर रखेंगे, समझ रहे हैं? समझ रहे हो? तो इसलिए सच है कि परमेश्वर हर एक दे जीवन को बचाना चाहता है और इस दुनिया च प्रकट करना चाहता है। आमीन। हाँ बोले बोले बोले। तो प्रेरित ये दस रहे ने कि कल एक काम कर रहे थे और डिगे दे दस रहे ने कि इन्हों की लत्त में बहुत ज़्यादा दर्द सीगा और ये दस रहे ने कि जो ही इतने बैठ के मैं अखा बंद करके प्रार्थना कर रही थी और परमेश्वर ने उस वेले मेरी लत्त नूं छूया, हुण कोई दर्द नहीं है, यीशु दे सामर्थ्य और जिंदा नाम दे विच पूरी तरह आजाद हो चुके ने। केड़ी वाली लत्त? सज्जी लत्त विच सी और पट्टी भी करवाई सी कि कहिंदे दर्द फिर भी रुक नहीं रहा सीगा, लेकिन जदों ही इत्थे आके बैठे और प्रार्थना करनी शुरू की और प्रभु यीशु मसीह के नाम दे विच इन्हां दी कोई हुण दर्द नहीं है, बिल्कुल चंगे हो चुके ने। आमीन। तारीफ करांगे खुदा के नाम की। तो प्रेरित जी दस रहे ने कि इन्हां दी छाती विच और कन्न विच जिवें चप्पे आए हुंदे इस तरह सीगा, कुछ नहीं सुन रहा सीगा और ये दस रहे ने कि जदों मैं इत्थे बैठ के प्रार्थना की हुण मैनूं पूरा सुन रहा है, वा कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई छाती विच दर्द नहीं है, यीशु दे सामर्थ्य जिंदा नाम दे विच पूरी तरह फ्री हो चुके ने। तारीफ करांगे, तारीफ करांगे। तो प्रेरित जी दस दे पए ने कि इन्हां दे घर विच बहुत ज़्यादा झगड़ा सीगा और ये दस रहे ने कि परमेश्वर दे आत्मा ने इस तरह मेरी कान दे विच आवाज़ आई कि तुहाडे सारे झगड़े आ तो तुसीं फ्री होण जा रहे हो और मैं तुहानूं ब्लैस करन जा रहा यीशु दे सामर्थ्य जिंदा नाम दे विच। तारीफ करांगे। ऐसा नहीं है कि परमेश्वर ने आपको नहीं छुआ, सब कुछ हुआ है। बोलो, परमेश्वर आपके पास खड़े हैं। आप जगह नहीं दोगे अंदर आने के लिए तो कैसे आएगा? विश्वास करते हो कि मैं फ्री हूं? बोलो, विश्वास करते हो कि मैं फ्री हूं? मैं सच्ची कह रहा हूं कि आज का जो वचन परमेश्वर ने हमें दिया है, अगर हम ऐसा बन जाएंगे, मैंने बोला एक गवाही नहीं, सैकड़ों गवाहियां आपकी होंगी, सैकड़ों। एक काम नहीं, सैकड़ों काम परमेश्वर आपके जीवन में करेगा, वो ऐसा सच्चा खुदा है। एक गवाही, जो एक गवाही के लिए आप विश्वास करियो कि परमेश्वर बेनती करियो मेरा हो जाए, हो जाए, हो जाए, परमेश्वर हो जाए, मैं कहता हूं वो तैयार है। अपने मन को चेंज करो, ऐसे अपने मन को बदलो, उस स्वभाव में आ जाओ। मैं जानता हूँ ये काम करना डिफिकल्ट है, औखा है, एकदम किसी नाल प्रेम करना, मैं सच्ची तुहानू कह रहा बड़ा औखा जी। मैं अपने जीवन च करके वेख्या, पर लिखिया परख के वेखो यहोवा भला है। मैं जानता बड़ा औखा जी, मैं सच्ची तुहानू कहना जी, मैं भी नहीं कहांगा बड़ा सौखा जी। मैं 2 साल कढ दित्ते इस चीज़ नू करन दे लई, बड़ा औखा है, पर जो तुम उस चीज नू करना चाहोगे तो तुहाडे अंदर है कि मैं करना ही करना है। बोलो, मैं करना ही करना है, तदो परमेश्वर तुहाडे नाल खड़ा है, तुम पूरी तरह ब्लैस और फ्री हो। बोलो, तुम पूरी तरह ब्लैस हो यीशु मसीह के नाम च और फ्री हो। तुहाडे अंदर कोई रोग नहीं, कोई हालात नहीं, कोई परेशानी नहीं, ठीक है? तुम कि हो, क्योंकि तुहाडे उत्ते किहदी छाप लग चुकी है जिस दिन तो तुसी यीशु मसीह नूं अपना गुरु मन्निया है, क्यों मेरे गुनाह ते मेरे पाप दे लई मरिया लिखिया वचन च, उस दिन तो तुहाडे उत्ते पवित्र आत्मा दी छाप लग चुकी है, तुहाडे उत्ते मोहर लग चुकी है कि तुसी किहदे हो,
पर अपने आप नू तनु उस मोर नू साबित करना पड़ेगा, प्रकट करना पड़ेगा अपने जीवन। आमेन, आमेन। आज से लोगों की गवाहियां बढ़ेंगी, आज से उनका जीवन बढ़ेगा जो इस वचन को सुनकर अपने जीवन को मन बनाकर जीने का फैसला लेंगे। तो ठीक है, आओ हम 20 को बोएंगे परमेश्वर की महिमा के लिए, उसके कामों के लिए। सब अपनी 20 को जैसे जैसे किसी के साथ प्रेम करना बड़ा औखा है, ये भी कम बड़ा औखा जी। सुनो, हुन अगर तुहाडे अंदर यीशु मसीह दा सुभाव नहीं है कि तुसी कर नहीं पाओगे। नहीं समझे मेरी गल? थोड़े दिन पहला मैं दस्या सी, इत्थे एक बयान एक स्त्री ने मैनूं बोलिया कि सर जी असी 500 रुपया कमांदा मेरा पति, तो साढ़े घर बरकत नहीं आ, इधरों आउंदा और इधरों चला जाता। मैं अपनी बरकत दी, मैं एक परमेश्वर की भलाई नूं उहदी महिमा नूं वेख रहा, क्योंकि मैं एक कम परमेश्वर लई कीता और जी वो कम चल रहा है। पर जिस दिन पूरा हो जाएगा मैं गवाही नाल आवांगा तुहाडे सामने। मेरे जीवन च भी परमेश्वर बहुत पैदा करता गवाहियां। मैं तुहानूं दसांगा परमेश्वर किन्ना भला और किन्ना सानूं उच्चा करना चाहुंदा, क्योंकि मैं उस काम नूं कीता। मैं किसी नूं औरां नूं बोलिया, उन्होंने नहीं किया, फिर मैं आपे कीता, क्योंकि मैं प्रभु दा दास हाँ। अगर कोई भी संगति दा काम आ, बोलो जिवें वड्डे दिन दा प्रोग्राम आ, कि मैं करना है कि आपने भी करना है? बोलो मेरा फर्ज आ करना कि आपदा भी है, कि सर जी चुकन बोझ आपे करन, सानू की अहीं ते देखांगे अपना जिन्ना साडा बणदा है। समझना? तो मैं वो किसी नूं करन दे लई बोलिया, उन्होंने किसी ने नहीं किया, मैं खुद किया। और मैं अज तक वो परमेश्वर की आशीष नूं अपने जीवन च वेख रहा, पर वो जिहड़ी चल रही है आशीष, मैं देखना चाहुंदा कि परमेश्वर मैनूं किन्नी बरकत दे रहा उस चीज़ लई मैं किया। क्योंकि मैं अगर कल्ले ही करदा रहांगा तो मैनूं आशीष मिलदी रहेगी, अगर तू तुहानूं परमेश्वर ने बुलाया तो तुसीं की रह जाओगे? इत्थे दे इत्थे ही रहोगे, कोई फायदा है कि मैनूं कल्ले नूं मिले? तुसीं की चाहुंदे हो, मैनूं कल्ले नूं मिले कि आप नूं भी मिले? की हो गया? आप चाहते मैनू कल्ले नू मिले कि तानू भी मिले? फिर अपना सुभाव अज तो किहदे वर्गा बना लो। समझ? मैं किसी नू कुछ बोलिया करन दे लई पर वो कर नहीं पाए, परमेश्वर उन्हें बड़ी बरकत दे। मैं इदा किसी ते दोष नहीं लगांदा, पर जो तो मैं ही किया मैनू आशीष मिली और अज तक वो चल रही है। मैं देखना चाहना कितों तक चलती है, फिर मैं गवाही नाल आवांगा, तुहानूं दसांगा, फिर तुहानूं पूरी रीति नाल समझ आएगी कि परमेश्वर महान है। समझ रहे हो? मैं जानता ये काम भी बड़ा औखा है, हर बंदा कर नहीं पाएगा, पर जदों उहदे सुभाव विच आ जाओगे, है ना, समझ रहे हो, किहदे विच आ जाओगे? उहदे सुभाव विच। जकई दे जीवन नूं जानदे हो, जिहड़ा पापी जकई सी, जो चुंगी लैण दा काम करदा सी, और समझ रहे हो, कुछ भी लिख दिंदा सी लोकां दा टैक्स ते, थोड़ा लोग थोड़ा उहदे कोलों कर्ज लैंदे सी और ज्यादा लिख के की कर्जदार बनाया सी। समझ गया? पर एक दिन उहदे जीवन च यीशु मसीह आया। कौन आया? कौन आया? और नाटा सी। समझ गया? और यीशु मसीह नूं देखण लई लिखिया एक गुल्लर दे पेड़ उपर चढ़ गया, क्योंकि उन्हें भी अपने आप नूं दीन कीता। उन्हें नहीं सोचा कि मैं वड्डा मनुष्य हाँ, क्योंकि पूरा नगर उन्हें करजाई करके रखा सी, कद दा छोटा जा नाटा जा सी, पर सारे लोगों नूं करजाई कीता उन्हें। समझने? देख दिनो यीशु मसीह नूं देखण दे लई चढ़ गया पेड़ ते, उन्हें नहीं सोचा कि लोग मेरे को डरदे, मेरा एक पोस्ट है, मेरी एक जगह है। तो उन्हें अपने आप नूं इन्ना दीन करता, इसलिए जदों दीन करदे हां ते यीशु मसीह उहदे जीवन च आंदा है। इसलिए जो पेड़ ते चढ़ गया तो यीशु मसीह ने कहा आ जा थले, अज मैं तेरे घर विच जाना और तेरे घर खाना है। समझदे आ? ते पीड़ विच जिस पीड़ जो पीड़ यीशु मसीह दे पिछे जा रही, ते सारे वो लोग कुड़कड़ा रहे ने कि लै पता नहीं है प्रभु नूं, ये पापी इंसान है, ते बड़ा गलत बंदा है,
इसलिए यीशु मसीह गलत और पापियों नु बचाउन दे लिए आया। समझ लिया, जदों यीशु मसीह उहदे घर विच गए तो यीशु मसीह ने कहा अज तेरे घर विच उद्धार आया। समझ लिया, तू उन्हें कहा प्रभु नु कि जो कुछ भी मैं किसी को ले आया मैं दुगना दवांगा, अगर ऊज ला के अगर ज्यादा धोखे नाल किसी को ज्यादा ले आया तो मैं चार गुना वापस देवांगा। किन्ना दवांगा मैं? चार गुना वापस देवांगा। क्योंकि जिस इंसान का मन इत्ते सी जदों यीशु मसीह आया तो उन्हें चौगुना देना भी किदे लई अच्छा समझिया उस मसीह दे लई, क्योंकि उहदे अंदर भी किदा सुभाव आ गया, उहदे अंदर भी किदा सुभाव आ गया और वह दीन बनिया। दीन दीना दे उत्ते अनुग्रह हुंदा है। आमेन। और तुहाडे उत्ते बड़ा अनुग्रह वधन वाला है। समझदे हो? आओ अपने बीस नूं अपने हत्थां विच लओ, बोलो कि परमेश्वर इस तरह करो अज, बोलो परमेश्वर ये पैसे नहीं है, ये तेरा प्रेम है, ये तेरी आशीष है जो तू मेरे मन की वफादारी नु वेख के परमेश्वर मैनू देना है। मेरे परमेश्वर जो तेरा हिस्सा है, जो तेरा बनदा मेरे परमेश्वर, मैनू ऐसा मन दे मेरे खुदा कि मैं इस नियम दे विच भी मेरे परमेश्वर तेरे नाल पूरी तरह खरियाई नाल चल सकां, उस रीति अनुसार परमेश्वर जो मैं कमानी है कमाना है मैं तेरे लिए अपनी कमाई का दसवां अंश तेरिया रूहां ते तेरे कम्मां दे लई बो पावां, और आशीष जो तू स्वर्ग तो मेरे लिए रखी है मैं उन्हें पा सकां मेरे परमेश्वर, इसलिए तेरा स्वभाव मेरे अंदर आए, वो मन आए। आमेन। ठीक है, आओ जे तू आया है पाक मसीह दे को तू आज बड़िया शीशा लेके जावेगा। Bye.
बस एक घंटा हो रहा जी। सुनो एक एक गवाही सुना गया सी प्रभु दी, प्रभु दे मन जिवें सुनिया ना तो डस सुभाव भी किदे वर्गा हो जाए, यीशु मसीह वर्गा। तो ठीक है जल्दी ही नाल, इन्ना टाइम नहीं है ते पहला तो जल्दी से आओ, आजो आजो मेनू दे दो, छड़ दो तोड़ा काम नहीं है, आजो आजो मेनू फड़ाओ। ये हुई है सुनो सुनो सारे, स्टावल दी हालत देखो किस तरह दी है, बोलो ती वेखन दी ना जिवें एक पोचा लगाण वाला हुंदा, और ये बच्ची और इहदी मम्मा आ। पिछली दिन ही जदों मैं थोड़े दिन पहला इन्हां दे कोल गया और प्रभु दे प्रेम दे लिए सेवा दे लिए कुछ मतलब जिवें अज लगी आ और दे रहे सी, तो इन्हां ने पैकेट दे विच पा के दिता, तू इन्हां दे तुसी घर जाओगे दो कमरे कोई दरवाजा नहीं, एक दरवाजा लगा हुआ टुटा दरवाजा चिंगाट भी, तू मुलन होने है और छत भी इस तरह दी है। और मैं इन्हां नूं अचानक ही मैं अपना हैंकी अपना रुमाल ले जाना भुल गया नाल, तो मैं वॉशरूम गया और मैं हाथ साफ करनी, तो मैं इन्हां नूं टावल दे लई पुछा और ये उन्होंने टावल मैनूं दिता साफ करन दे लिए। मैं इन्हां नूं मैं बिजी होने के कारण मैं चाहुंदा सी कि अज इन्हां नूं न्यू टावल मैं अपनी वालों गिफ्ट करा, पर मेरे को टाइम नहीं लगा प्रोग्राम के कारण, नहीं तो अज इन्हां नूं मैं न्यू टावल देना सी, पर मैं इन्हां नूं जो नैक्सट ईयर सॉरी नैक्सट वीक मैं जरूर इन्हां नूं न्यू टावल अपने वालों गिफ्ट करा। सुनो भला क्यों, सुनो पूरी गल सुनो, क्योंकि जदों इन्होंने पैकेट प्रभु की सेवा दे लई दिता तो मैं घर आके देखिया प्रभु दे इस काम दे लई उच 1500 रुपया किन्ना, एक आम बेचारे दी मम्मा मेहनत करते ने मजदूरी करके, बेटे ने नशा करते ने दिल करदा दिंदे आ दिंदे झगड़ते इन्हों के नाल बड़ा कुछ है बड़िया प्रॉब्लम ने, पर फिर भी प्रभु का स्वभाव मन और कि जी रहे ने। मैं सच्ची कह रहा मैं जो घर आया मेरी अखां च पानी आ गया, सच्ची गल मेरा मन भर गया और मैं परमेश्वर अगे प्रार्थना की कि परमेश्वर ऐसे बंदे तू बहुत उच्चा करें जिन च बड़ी आशीष देनी, सच्ची गल सच्चा प्रेम आ ये मसीह का मन आ। लिखा मनुष्यों विचों कौन जिवें मसीह के मन नूं किन्ने जाणिया, मनुष्यों विचों मसीह के मन नूं कोई जानता है, ये सच्चा प्रेम जे सच्चा समझने। मैं चाहता सी मेरे को टाइम नहीं मिले, नहीं तो मैं न्यू टावल अज गिफ्ट करना सी कि इन्ना गरीब व्यक्ति भी प्रभु के प्रेम लिए इन्ना कर सकता है, समझने मसीह का मन आ, मसीह का मन मनुष्यों में किसी ने नहीं जानिया पर मसीह जानता है। परमेश्वर ने बड़ी बरकत दी, मैं जो देखा तो मैं तुरंत स्वर्ग के परमेश्वर के अगे हथा उठाया और इन्होंने घर में ब्लैस आशीष दी। स्वर्ग के अधिकारी तो है ने पक्का निश्चय है, पर नाल दी नाल जो इस धरती के उपर जो साढ़े को जीवन है परमेश्वर उच्च भी बड़ा इन्हों ब्लैस करेगा। तुम जाओ इन्हों के घर, जो कोई अगर किसी को लगता है कि कहानी है तो जाके इन्हों के घर देख सकते हो कैसा कैसी हालत है इन्हों के घर की, पर जिस खुदा से विश्वास करते हैं निश्चय परमेश्वर उन्होंने शानदार शानदार एक दिन परमेश्वर उन्होंने बना के देगा मकान और कोठी जिते विश्वास करते हैं, क्योंकि सच्चा खुदा है वो पक्षपात नहीं करता, सारे नाल प्रेम करता है। आमीन। अल बच्चे फड़ और ये सच है, अने टाइम बचते तो इसलिए ये मसीह का मन है सुभाव है जो अस उचाने समझने, तो
परमेश्वर किसी ने जबरदस्ती नहीं करता, मैं भी नहीं किसी देना ना। तो परमेश्वर महान है, वो आपको उच्चा करना चाहता है इस दुनिया च। बोलो की करना चाहता है, इस दुनिया च उच्चा करना चाहता, उच्चा समझ हो। खुदा सबना प्रेम करता है, बोलो की करता हूं, सबना प्रेम करता है और सबनों बड़ा उच्चा और वधाना चाहता है। आमेन। क्या हो गया अब मेरे साथ भी इतना टेंस हो गया मिशन। टाइम ज्यादा तो नहीं हो गया, सुनो मेरा चाहता सी मैं अज आप जिहड़ा जशन इस बुधवार को आप मना रहे हैं, तुम्हें पता बुधवार आप किन्ने बजे आना है, किन्ने बजे आना अपना 12 बजे। कृपा मेरी बेनती है तुहाडे अगे हाथ जोड़ के कि जेडे लोग प्रभु नूं समझो, उहदी वैल्यू नूं समझो, अपने पुराने मनुष्यत्व दे सुभाव विच नए विच आओ, समझदे हो। असीं राइट सारिआं ने किन्ने बजे आ सकदे हो, साढे 9 आ जाओगे हैं, साढ़े 9 आ जाओगे सारे, 2-4 ही कहते बाकी कहते 9 पई एक कम नहीं होना, आ जाओगे सारे 9:30 नहीं अद्धा नहीं मैंने पता लगता। मेरे वालों तुम 15 मिनट होर दिते, तुम 9:45 तक आना, तुहाडी वालों 10, जे मैं कह 10:15 तो तुम कहना 11 जी, बोली वर्गू चलना काम, बोली नहीं लानी आप, समझते हो। तो असी राइट बुधवार, मैं जानता परमेश्वर तुम बड़ा मसे नाल भरन वाला है, और देखना कुछ लोग इन्ना वो आनंद नाल भर जाएंगे, उन्होंने हालात भी टुटणगे, उदन उन्होंने बीमारियां छड के जाएगियां, उन्होंने हर तकलीफ उन्होंने जीवन चो जाएगी, खुदा का बड़ा मसा उस दिन में काम करने वाला है। आमीन। इसलिए बड़ी तैयारी ना लाना, बोलो बड़ी तैयारी दे ना लाना। तो ठीक है, असी 9:45 सब आवांगे बुधवार, और जो जो लोग भाइयों के विचों सेवा करना चाहते नहीं, बाकी तो सेवा जिहड़ी हैगी है हत्थां दी सेवा भी जिहड़ी हत्थां नाल करदे आ ना आपां संसार च, जो करना चाहते हो आ सकते ने, नाम लिखवा सकते ने, ठीक है। भैणा विचों भी जो जो सेवा करना चाहते, क्योंकि मैं हमने दस दोगे तो मैं ड्यूटी उन्होंने लगा देंगे, तो काम आ ठीक है। और सुनो कल असी जी ग्राउंड आ, परमेश्वर ने सानू जी जगह दी है, ये और भी साफ सफाई दे लिए, रोड साफ करन दे लिए, क्योंकि ज़्यादातर बाकी सब चर्चस वालिया ने एक एक हफ्ता पहला कर ली है, पर असी कल कर रहे हैं, की कर रहे हैं असी कल कर रहे हैं, उसकी वजह मैं तुहानू नहीं दसांगा क्यों कर रहे हैं कल, चाहिए सी सानू भी एक हफ्ता तक पहला ही कर लेंगे, पर ठीक है असी कल करांगे। पैना विचों किन्नियां किन्ने आना चाहते ने कल के, जो यदि पोचा दी कल पोचा लगाना इतने सारा साफ करना है, पाइया के विचों भी भैणों विचों भी कल सारा रोड साफ करना है, तो अपने झाड़ू भी मैं नहीं अपने लैके आयो भाई, ठीक है।